Hi, good afternoon everyone. Welcome to this daily live session of Unacademy Cat. My name is Ronak Shah, and from this session, we are starting completely a new series for Cat 2021, especially for those who find mathematics slightly difficult. Okay, so I am going to make it very easy for you all. So quickly show me a thumbs up if I am audible, everyone. Yes, hi Sanjay, good afternoon. Hi Sumit, hi Siddharth. So guys, I have kept the name of the series as Basics of Maths for Non-Engineers. Okay, because normally if as you know that engineers are good at maths, but non-engineers are, you know, somehow lacking in this particular subject because they have left mathematics long back, probably after that 10th standard. Of course, there are a few students who have studied maths in 11th and 12th. But then yes, in case if you feel that maths is an HL's hill for you, then I'm going to simplify it with this series of sessions. So please make sure that you are being with me every day at 2 p.m. Yes, awesome. I can see many students. And yeah, don't worry guys, I'm there to completely help you out for this. So hi Samir, hi Ayush, hi someone, I'm not able to see your name, it's just mentioned D. Hi Nalin, Mohit, everyone, good to see all of you. Hi Bhavna. So guys, are you all excited? Right, just 15 days, trust me, just 15 days and mathematics will no longer be boring or difficult for you. Because once you understand the basics and that too with you know, deep interest, definitely you'll find it you know, very interesting and easy to tackle. So once again, in case if you are new to my sessions, so this is my name and this is my educational background. I have completed my MBA. I'm also an engineer. Now here is an irony. I am an engineer, but I'm starting a series for non-engineers, guys. So it's purely because of my training experience over the period of last 12 years. I understood the difference between the understanding of non-engineers and engineers. And I have created a particular curriculum specifically for those non-mathematics students. So that is where my experience comes in the picture. Right, so keep learning guys. And yes, I have trained more than 20,000 students. And apart from that, I also have 5 years of industry experience. I personally appeared for CAT many times and scored 99 plus percentile in con section. I'm also a digital marketer and I teach all the subjects for CAT and other MBA entrance exams. I also help students to prepare for interview and help them while selecting colleges. So you can expect all this with me. So for that, what you need to do is first, please quickly be part of my Telegram group. It is unacademy_ronak_shah. The link has been provided in the description. And apart from that, in case if you are coming across this channel of Unacademy for the first time, please subscribe to this channel and ask all your friends to learn on this India's largest online learning platform, that is Unacademy. You can also connect with me through my ID or Telegram ID, ronak_live. Okay, fine. So guys, let's quickly understand what all topics are we going to cover. Okay, everyone. Yes. So what all topics are we going to cover? Hi Nidhi, hi Srishti, Vaishnavi. Good afternoon, everyone. So here is the list of topics, guys. So we'll start with Vedic maths and calculation techniques. Many of you might have attended my previous sessions where I have already taught these techniques, but today once again we'll discuss that in detail, and this is what we are going to start with. So as part of Vedic maths and Caltech, we are going to discuss faster calculation techniques, be it addition, subtraction, multiplication, squares, cubes and all. Everything will be covered. Then some shortcuts, as I mentioned, and very important topic, digital sum. So I'll also you know, brief you about the digital sum. It's a small concept, but very useful, especially in eliminating the options. Okay. Then we'll discuss fractions and decimals. So guys, you can think it this way. For each of this topic, there is going to be one session. For each of this topic, there is going to be one session, almost one session. So I mean, you can understand the level of depth that we are going to get into. Okay, so bahut hi basic se hum karenge, dheere dheere hum padhai karenge ye particular sessions mein. The pace will be slow. Okay, so fractions and decimals mein hum decimals and fractions ke basic concepts samjhenge. जल्दी से उनका एडिशन सब्ट्रैक्शन वगैरह कैसे कर सकते हैं वो भी समझेंगे. देन वी विल आल्सो डिस्कस सर्ज एंड इंडाइसेस. राइट, सर्ज एंड इंडाइसेस. फॉर एग्जांपल, इफ आई आस्क यू क्वेश्चन लाइक दिस, 4:1.5. नाउ व्हाट इज दिस, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ 4:1.5? सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू लर्न. ओके, आई मीन इफ आई आस्क यू 4 square, आई एम श्योर यू विल टेल मी 16, 4 cube 64. बट व्हाट इफ इट इज 4:1.5?
Once again, if I give this question to engineers, most of the engineers are able to answer this question. But non-engineers, they find it slightly surprising when they say power like 1.5, 2.5 and all. So if you are clear with the concepts of surge and indices, this will be no longer a difficult problem for you. Then we'll discuss the basics of logarithm. Now logarithm, many students find it very difficult, so I'm going to simplify it for you. Then factors, HCF, LCM, divisibility. So all these topics will be discussed. Same way, arithmetic. So important topics of arithmetic like percentage, profit loss, रेशियोज एवरेज. तो ये सबका हम बेसिक्स करेंगे, बेसिक्स करेंगे गाइस, ठीक है. सेम वे बेसिक्स ऑफ ज्योमेट्री एंड एलजीब्रा विल ऑल्सो बी डिस्कस्ड, राइट. सो दिस इज द कंप्लीट एजेंडा ऑफ दिस सीरीज ऑफ सेशन. सो यू नीड टू बी विथ मी एवरी डे एट 2 PM ऑन दिस चैनल अनअकैडमी कैट. ओके, डू नॉट फॉरगेट टू बी पार्ट ऑफ माई टेलीग्राम ग्रुप. सो लेट्स बिगिन विथ अवर फर्स्ट सेशन. That is Vedic Maths and Caltech Part 1. This particular topic is going to be covered in about 2 to 3 parts, right? Depending upon how much more inputs you need. So, आज का हमारा agenda क्या है? So, पहली चीज़ how to improve speed of calculation. काफी सारे students एक बहुत ही simple सा सवाल पूछते हैं, sir, calculation speed कैसे बढ़ाए? I'm going to answer that question, okay? And I'm going to prove it also. Then some calculation shortcuts like squares and multiplications. ठीक है, एंड विल हैव प्रैक्टिस क्वेश्चंस आल्सो. लेट्स टॉक अबाउट वन थिंग के इन कैट यू आर प्रोवाइडेड कैलकुलेटर. सो व्हाई आर वी टॉकिंग सो मच अबाउट कैलकुलेशन एंड कैलकुलेशन स्पीड? इजंट दैट अ वैलिड क्वेश्चन एवरीवन? क्या आपको पता है कैट में कैलकुलेटर प्रोवाइड किया जाता है? जस्ट शो मी अ थम्स अप इफ यू आर अवेयर अबाउट दैट. एंड कैन यू ऑल्सो टेल मी विच आर दी अदर एग्जाम्स, विच आर दी अदर MBA एंट्रेंस एग्जाम्स वेर यू गेट एक्सेस टू कैलकुलेटर? एवरीवन प्लीज टाइप इट इन द चैट बॉक्स. कैट में तो आपको कैलकुलेटर मिलता ही मिलता है, दूसरे कौन से एग्जाम है जिसमें आपको कैलकुलेटर मिलता है? जैसे आप कैट का विंडो देखोगे तो उसमें एक बटन होता है, ऐसा कैलकुलेटर का बटन होता है, आप उसके ऊपर क्लिक करोगे कैलकुलेटर आ जाएगा. यस, तो दूसरे कौन से MBA एंट्रेंस एग्जाम है जिसमें कैलकुलेटर आता है? आयुषी सेइंग जैट. गाइस जैट में कैलकुलेटर नहीं आता है. नो, जैट में कैलकुलेटर नहीं है, राइट. मैं तो MBA एंट्रेंस एग्जाम की बात कर रहा हूं, आप JEE में कहां ले गए? ओजस. और कौन से एंट्रेंस एग्जाम है जिसमें कैलकुलेटर प्रोवाइड किया जाता है? स्नैप में कैलकुलेटर नहीं होता है, स्नैप में कैलकुलेटर नहीं देते हैं. गाइज इनफैक्ट देर आर नो अदर इंडियन MBA एंट्रेंस एग्जाम जिसमें कैलकुलेटर दिया जाता हो, ठीक है. और कोई MBA एंट्रेंस एग्जाम में कैलकुलेटर नहीं मिलता है, GMAT में कैलकुलेटर मिलता है आपको, ठीक है. बट व्हाट आई एम सेइंग इज, तो यहां पे पहली चीज, हम कैट के अलावा दूसरे भी MBA एंट्रेंस एग्जाम लिखने वाले और उसमें तो कैलकुलेटर अवेलेबल नहीं है. सो एनीवे वी नीड टू वर्क ऑन आवर कैलकुलेशन स्पीड. इवन इफ आई टॉक अबाउट जस्ट कैट, गाइस दिस इज द कैलकुलेटर दैट यू सी, दिस इज द एक्चुअल कैट ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर जिसका मैंने आपको यहां पे एक पिक्चर दिखाया है, एक एप्लीकेशन दिखाया है. यहां पे CMAT में भी कैलकुलेटर नहीं होता है निधि, ओके. तो अभी यहां पे अगर आप देखोगे, सपोज आपको एक कैलकुलेशन करना है 69 प्लस से 122, आपको ये एडिशन करना है 69 प्लस 122. जस्ट इमेजिन अगर आप कैलकुलेटर से ये करते हो तो आपको कैसे करना पड़ेगा? सो यू विल हैव टू टेक योर कर्सर ऑन 6, आपको उसको क्लिक करना पड़ेगा क्योंकि कीबोर्ड डिसेबल रहता है कैट एग्जाम में. तो आप सिर्फ माउस से आप ये कैलकुलेटर को ऑपरेट कर सकते हो. तो आपको 6 प्रेस करना पड़ेगा, फिर 9 को प्रेस करना पड़ेगा, फिर आपको प्लस की साइन प्रेस करनी पड़ेगी, ठीक है. फिर आपको 1, 2, 2 ये प्रेस करोगे, फिर इक्वल टू प्रेस करोगे, तब जाके यहां पर आंसर डिस्प्ले होगा. आर गेटिंग दिस पॉइंट? फिर यहां पर आंसर डिस्प्ले होगा. तो इतने सारे स्टेप्स करने में लगता आसान है, लेकिन आपके कम से कम 5 सेकंड चले जाएंगे. यू विल लूज 5 सेकंड्स, 5 to 6 सेकंड्स इफ नॉट मोर, राइट. बट अगर यही चीज मैं अगर मेंटली कर पाता हूं, अगर यही चीज मैं मेंटल कैलकुलेशन से कर पाता हूं, मैं सीधा इसका आंसर 191 लिख देता हूं, मेरा काम कितना आसान हो गया. सो दिस इज वॉट वी आर गोइंग टू डिस्कस के हमें हम कैसे ये कैलकुलेशन जल्दी से कर ले, राइट. दिस इज जस्ट बिगिनिंग गाइस. मैंने क्या किया, ये 191 कैसे आ गया? तो मैंने क्या किया, 122 से एक 1 माइंड में इस तरफ शिफ्ट कर दिया, तो ये नंबर मेरा बन गया 70.
अब मुझे 121 में 70 ऐड करना है. आई एम श्योर एनी किड कैन ऐड 17 121. वेरी सिंपल, इजन दैट. 70 प्लस 121 करना है तो काफी आसान लग रहा है कि नहीं? तो बस हमें यही चीजें थोड़ी समझनी है कि कैसे हम जल्दी से जल्दी ये कैलकुलेशन करें. एवरीवन, आर यू ऑल विथ मी? यस. सो ये डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस द लाइक बटन एंड प्लीज शेयर इट विथ ऑल योर फ्रेंड्स. सो इफ यू आर एंजॉइंग माई सेशंस, डेफिनेटली कम्युनिकेट टू योर फ्रेंड्स थ्रू वेरियस सोशल मीडिया पेजेस. लाइक यू कैन पोस्ट माई सेशन लिंक ऑन योर FB पेज और इंस्टाग्राम पेज, पर्टिकुलरली अ पर्टिकुलर सेशन दैट यू हैव एंजॉयड द मोस्ट. जैसे आज का सेशन अगर आपको काफी अच्छा लगा, डेफिनेटली हम जो चीजें हमें अच्छी लगती है हम क्या करते हैं, उसको हम अपने FB या इंस्टा पेज पे शेयर करते हैं कि नहीं? जरूरी नहीं है कि वो पानीपुरी की डिश ही हो, इट कैन ऑल्सो बी अ मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट, राइट गाइज? सो प्लीज डोंट शाय अवे फ्रॉम शेयरिंग दिस सेशन लिंक्स. यस, कैन आई एक्सपेक्ट ऑल ऑफ यू टू डू इट? क्विकली शो मी अ थम्स अप. राइट, सो वंस अगेन कमिंग बैक टू दिस पार्ट गाइज, दो चीजें हैं कि हमें कैलकुलेशन स्पीड इंप्रूव करनी है. भले ही कैट में कैलकुलेटर अलाउड है, बट इन नो अदर एंट्रेंस एग्जाम यू गेट एक्सेस टू कैलकुलेटर, राइट? सेकंड, इवन इन कैट इट्स एन ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर एंड ऑपरेटिंग दैट इट्स नॉट दैट इजी. मतलब माउस से आपको कर्सर को हर एक नंबर पे ले जाना होगा. सो स्मॉलर कैलकुलेशन हैज टू बी टैकल्ड इन योर माइंड, राइट? ओके, सो निधि सेइंग सर पहले एक्सटर्नल करे फिर एडवर्टाइजमेंट करे. ओके, एक्सटर्नल एस्टिमल, निधि आई एम नॉट गेटिंग योर वर्ड राइट. पहले इस्तेमाल करे. ओके, पहले इस्तेमाल करे. ओके, हाँ ग्रेट, फाइन. हाय ऋतुजा. Okay, so guys, I'm sure all of you are clear. So then comes this question, how to increase the speed of calculation? I'm once again talking about those non-mathematics students. ठीक है, अगर यहाँ पे engineer अपना दिमाग लगाने जाएंगे, उनको ऐसा लगेगा sir, what silly things are you talking about? राइट, बट दोस्तों जिसका मैथ्स वीक है, आप उनकी भावनाओं को समझोगे तो जो मैं कह रहा हूँ वो आपको थोड़ा सा सही लगेगा, राइट? सो प्लीज अंडरस्टैंड देयर फीलिंग्स ऑल्सो, प्लीज एम्पेथाइज विद देम, राइट? दिस इज माई पॉइंट. ऑफकोर्स आई रियली डोंट हैव एनी इश्यू इफ यू आर एन इंजीनियर एंड यू आर अटेंडिंग माई सेशन. इनफैक्ट लेट मी टेल यू, अबाउट 20-25% स्टूडेंट्स हु आर अटेंडिंग दिस सेशन आर इंजीनियर्स. बिकॉज इवन दे यू नो अ स्मार्ट इंजीनियर नेवर बी ओवर कॉन्फिडेंट. He or she always wants to ensure that he knows everything, and that too in the best possible way. And that's the reason many of the engineers also attend my basics of math session year on year. And I'm sure many engineers who are present would agree with this. Acha, by the way, can you quickly write your educational background? All those who are watching me live right now, can you please tell me about your educational background? Come on, guys. Har koi, Nidhi, Rutuja, Sumit, Ishani, Vaishnavi. आयुष, सिद्धार्थ, ओजस. सिद्धार्थ मैं तो आपको जानता हूँ, ओजस को भी जानता हूँ और काफी सारे और स्टूडेंट्स को जानता हूँ. संजय, आयुष, राइट, मोहित, नलिन, भावना. कम ऑन गाइज, प्लीज क्विकली टेल मी व्हाट इज योर एजुकेशनल बैकग्राउंड. राइट, जस्ट यू नो बीकॉम मेडिकल. ओके, सी वी हैव वन मेडिकल स्टूडेंट. एवरी ईयर आई कम अक्रॉस 2-3 मेडिकल स्टूडेंट्स who prepare for MBA, and it's definitely a good idea, right? Because business education is fruitful for everyone, whether you are an artist or an engineer or a BCom student or a medical student. Okay, right. So we have Nalin, who is computer engineer. Where is Siddharth? Siddharth, apna background bhi likho jara. Okay. Oh, we have Yogita Chaudhary, who is BSc Mathematics. Yogita, fine. ठीक है. विशाल इज डूइंग पॉलिटिकल साइंस. प्रिया इज थर्ड ईयर बीकॉम स्टूडेंट. फाइन, ग्रेट. सो गुड टू सी ऑल ऑफ यू गाइस, एंड मेक श्योर दैट यू आर अटेंडिंग ऑल माय सेशन. वी हैव यश, हु इज अ मैकेनिकल इंजीनियर. सिद्धार्थ इज बीटेक, राइट? सो सी, देयर आर मेनी स्टूडेंट्स हु आर फ्रॉम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड, राइट? सो नो हार्म, इट विल बी हेल्पफुल टू एवरीवन. कम ऑन. सो गाइस, कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, हाउ टू इंक्रीज द स्पीड ऑफ कैलकुलेशन. द फर्स्ट थिंग इज, this is once again for those non-engineering student guys, improve your mental calculation capabilities. Okay, तो आपको अपनी mental calculation capability increase करनी होगी. जैसे मैं जैसे ही
एक नंबर देता हूं 15+8, एक एडिशन देता हूं, सब लोग इसको जल्दी से कर लेते हैं, ज्यादातर लोग इनफैक्ट जल्दी से कर लेते हैं। अगर आप ऐसे ऐसे कर रहे हो दोस्तों तो चैलेंज है, वो तो मत ही करना, बट ज्यादातर लोग मुझे आंसर जल्दी से बता देते 23। लेकिन अगर मैंने नंबर दे दिया 115+88, अब यहां पे लोग सोचना ही बंद कर देते और सबसे पहले इसको नोटबुक में लिखेंगे 115+88, फिर 5+8 13, 3 ओवर हियर, 1 इज योर कैरी, 0, 1 इज योर कैरी, इस तरीके से करना शुरू कर देते हैं। तो आप लोग सबसे पहले कोशिश करना शुरू करो, आज से यू विल प्रॉमिस योरसेल्फ एंड ऑफ कोर्स टू मी दैट यू विल नॉट यूज पेन एंड पेपर व्हेन इट कम्स टू एडिशंस ऑफ दिस काइंड ऑफ नंबर्स। जब भी ऐसे नंबर्स आएंगे आप पेन पेपर यूज नहीं करोगे, यू स्टार्ट ट्राइंग फॉर मेंटल कैलकुलेशन। जैसे जैसे आप ट्राई करते जाओगे योर मेंटल स्पेस विल इंक्रीज, योर माइंड विल बी एबल टू प्रोसेस मोर नंबर्स। अब तक आपको ऐसा लगता है कि आपका माइंड सिर्फ सिंगल डिजिट एंड टू डिजिट नंबर को प्रोसेस कर सकता है, थ्री डिजिट नंबर कभी हो ही नहीं सकता, लेकिन आप अगर माइंड पे जोर डालोगे वो अपनी स्पेस बढ़ाएगा और वो ज्यादा डेटा को प्रोसेस करना शुरू करेगा। गाइस दिस इज अ प्रूवन फैक्ट, आप सब लोगों ने बचपन से कहीं ना कहीं पढ़ा होगा कि वी यूज लेस देन 1% ऑफ आवर ब्रेन कैपेसिटी, दिस इज व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। ओके सो प्लीज स्टार्ट डूइंग इट, दैट्स अ फर्स्ट थिंग। सेकंड, अटेंड ऑल द सेशंस ऑफ द सीरीज, ये जो 2 PM सीरीज के सारे सेशन अटेंड करो, ऐसा नहीं कि आज एक अटेंड किया कल नहीं किया परसों किया, ऐसा नहीं होना चाहिए। अटेंड सेशंस रेगुलरली, यस वंस इन अ व्हाइल इफ यू मिस आउट सर्टेन सेशन यू कैन डेफिनेटली वॉच द वीडियो, बट कोशिश करो आप सारे सेशन लाइव अटेंड करो। यू नो लाइव लर्निंग का अलग ही इम्पैक्ट होता है, साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है, यू आर ऑलवेज श्योर कि सर इज इन फ्रंट ऑफ मी एंड इफ आई आस्क अ क्वेश्चन सर विल अड्रेस इट। जब आप रिकॉर्डेड देखते हो तो हमेशा एक बैक ऑफ द माइंड सबकॉन्शियस माइंड में एक डर रहता है कि अगर मुझे ये नहीं समझ में आया कौन समझाएगा। यस सो प्लीज ट्राई टू अटेंड ऑल द सेशंस लाइव एंड प्रैक्टिस ऑन रेगुलर बेसिस। गाइस जब भी आप कोई टॉपिक कर लो तो खुद से थोड़े क्वेश्चन उसके ऊपर करने की कोशिश करो। तो दिस आर द मंत्रास टू इंक्रीज योर स्पीड ऑफ कैलकुलेशन एंड प्लीज शेयर योर इम्प्रूवमेंट आफ्टर 15 डेज। अगर आपको लगता है कि आपको इम्प्रूवमेंट हुआ है ये सीरीज से, प्लीज ग्रुप पे पोस्ट करना। कौन सा ग्रुप है मेरा? तो unacademy_ronak shah, इस ग्रुप पे मुझे बताना कि सर डेफिनेटली मुझे फायदा हुआ इस सीरीज से। यस एवरीवन, चलो तो इसके साथ में हम आगे बढ़ते हैं। नाउ बिफोर यू स्टार्ट गाइस, सबसे पहले आपको ये चीजें पता होनी चाहिए, स्क्वायर्स ऑफ 1 to 25 नंबर्स। क्या आप सबको 1 to 25 नंबर्स के स्क्वायर्स याद है? प्लीज टाइप येस और नो इन द चैट बॉक्स, कम ऑन क्विकली। I just want to see how many of you remember squares of numbers up to 25. अगर आपको याद है yes लिखो, नहीं याद है no लिखो, जल्दी से। Okay, Prince is saying till 20. Ishani is saying not at all. ओके वैष्णवी सेइंग नॉट ऑल। ओके तो गाइज आज के सेशन के बाद में हमें ये श्योर करना होगा कि हमें ये स्क्वायर्स याद रह जाए, तो हम बात का इंतजार क्यों करें, लेट्स डू इट राइट नाउ। आई एम श्योर सबको 1 to 10 नंबर के स्क्वायर्स तो याद हो गए ही होंगे, राइट? 1 to 10 नंबर्स के तो स्क्वायर्स याद हो गए ही होंगे। ओके सो विशाल इज सेइंग 1 to 30 भी उसको याद है, अमेजिंग। ठीक है, इनफैक्ट आफ्टर 3-4 मंथ्स आई एम गोइंग टू टेल यू कि आपको 30 नंबर्स तक के स्क्वायर्स याद होने चाहिए एक्चुअली, पर अभी के लिए हम 25 तक श्योर कर लेते हैं। सो 1 to 10 सबको याद हो गए। गाइस कैन यू क्विकली टेल मी व्हाट इज स्क्वायर ऑफ 11? जल्दी से टाइप करो चैट बॉक्स में, 11 स्क्वायर, प्लीज टाइप इट इन द चैट बॉक्स, कम ऑन लेट्स डू इट गाइस। जिसको याद नहीं है अभी याद कर लो। पल्लवी, YouTube पे जो भी सेशन होता है वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है, उसमें मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, राइट? ओके गाइस व्हाट इज 12 स्क्वायर, कम ऑन 12 स्क्वायर एवरीवन, या सो 12 स्क्वायर इज करेक्ट, इट्स 144, है ना? व्हाट इज 13 स्क्वायर? क्विकली गाइस लेट्स क्विकली फिनिश, लेट्स मेक श्योर दैट ऑल ऑफ अस रिमेंबर 169, do you all agree? Keep writing in the chat box. जल्दी से याद कर लेते हैं अभी, ठीक है? 14 square, everyone, 14 square. I'm sure all of you would agree 196.
196, यस और नो? आप सब लोगों को मुझसे पहले आंसर चैट बॉक्स में टाइप कर लेना है. 15 square, what is 15 square? Everyone, yes, it is 225, है ना? Okay, 16 square, चलो ये कितने लोगों को याद है? 16 square कितने लोगों को याद है? Come on guys, 256, absolutely correct, 256. 17 square. देखो मैं इसके बाद आपको कुछ शॉर्टकट्स बताने वाला हूं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूं. ये जो सारे स्क्वायर्स मैं लिख रहा हूं उसको याद रखने के कुछ मैं इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा, इमीडिएटली याद रह जाएगा. दैट्स द रीजन आई एम राइटिंग ऑल द स्क्वायर अप टू 25. ओके, यस, ओके. 17 स्क्वायर इज 289, एवरीवन, दैट्स करेक्ट. देखो काफी लोगों को 17, 18 में दिक्कत होती है. 18 स्क्वायर, एवरीवन, व्हाट इज 18 स्क्वायर? निहारिका प्लीज चेक, निहारिका अंबाती, सो आप प्लीज अपना कनेक्शन चेक करो, स्क्रीन को टच करो एंड चेक दैट रेड दैट डॉट बिसाइड लाइव टेक्स्ट. वो लाइव के बाजू वाला डॉट रेड होना चाहिए, शायद आपका ग्रीन होगा. यू आर एक्चुअली बिहाइंड. 324, एक्सीलेंट गाइस. 19 स्क्वायर, व्हाट इज 19 स्क्वायर? कम ऑन एवरीवन, 19 स्क्वायर, 361, that's correct. Only few of you got it right. 19 square is 361. Hai na? Okay, guys, wait for the amazing points that I'm going to tell you about the squares. And you'll be surprised, especially if you're just starting your preparation. Trust me, you will be surprised how beautiful and interesting this mathematics is. 20 square, ye bhi koi puchne wali baat hai. Ye toh 400 hi hota hai. बिल्कुल ये छोटे बच्चे की तरह एकदम अच्छे से लर्न करना है आप सबको, ठीक है? चलो फिर हम देखते हैं 21 स्क्वायर. व्हाट इज 21 स्क्वायर? हु विल टेल मी? कम ऑन, यस, 21 स्क्वायर, एवरीवन, इट्स 441, है ना? राइट. 22 स्क्वायर, 484, यस और नो? Yes, 22 square 484. 23 square, अब मैं ये जल्दी से लिख देता हूं, 529. 24 square, it's 576. And 25 square भी सबको याद होगा, 625. तो आपको ये सारे squares याद रख लेने हैं, जल्दी से देख लो इसको quickly. And yes, do not forget to press the like button. अभी तक भी काफी लोगों ने like नहीं किया है, तो जल्दी से दबा दो like button. ओके, एंड प्लीज आस्क ऑल योर फ्रेंड्स टू ज्वाइन अस फ्रॉम टुमारो, क्योंकि जब भी मैंने बेसिक्स ऑफ मैथ्स के सेशन लिए हैं, नॉर्मली देयर आर 50-60 स्टूडेंट्स हु आर विलिंग टू लर्न. इट्स जस्ट दैट प्रोबेबली सम स्टूडेंट्स आर नॉट अवेयर दैट सच सीरीज हैज स्टार्टेड, यू नो. सो प्लीज बी हियर एंड इन्फॉर्म ऑल द स्टूडेंट्स. मैंने ग्रुप पे तो पोस्ट किया ही है, करेक्ट? तो गाइज अभी यहाँ पे मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूँ स्क्वायर के बारे में. You know, आप कोई भी, everyone, now pay attention and look at this. आप कोई भी odd number का square ले लो. Look at the odd number square. The last digit will always be odd. Do you agree with this? The last digit will always be odd. But look at the second last digit. It will always be even. The tens digit, that is the second last digit, will always be even. Look at this. 2, 6, 2. You take any odd number, the second last digit will always be even or zero. Zero ho nahi sakta, sorry, even hi hoga. Are you getting this point, everyone? Come on, quickly show me a thumbs up. Kya ye sabko yaad rahega? So, maine kya kaha? Tens digit of odd number square. Is always even. This is the first point. Then one more thing. Look at the difference between squares. Difference between consecutive squares. Guys, agar main suppose 11 ka square, 12 ka square, 13 ka square, ya fir main yahan pe 1 square, 2 square, 3 square, aise likhta hu. 1 square, 2 square, 3 square, 4 square, and so on and so forth. What is the difference? Look at this. So difference is 3, 5,
7 and so on and so forth. So difference is always consecutive odd numbers. Guys, दो consecutive number के square का बीच का difference हमेशा odd ही आएगा, और वो क्या बनता है? Consecutive odd number बनता है, याद रहेगा सबको ये. So difference of between consecutive squares is always odd, right? एक pattern बनेगा उसमें, difference का भी एक pattern बनेगा. And एक और interesting point बता देता हूँ about the squares, everyone. So last digit of any square number cannot be 2, 3, 7, 8. ये कभी नहीं हो सकता. Last digit कभी भी ये नहीं हो सकता. याद रहेगा ये point. 2, 3, 7, 8 नहीं आएगा. देखो क्या कहीं पे भी आपको लास्ट में 2 या 3 या 7 या 8 दिख रहा है? नहीं दिखेगा. कोई भी नंबर के स्क्वायर में लास्ट डिजिट 2, 3, 7, 8 नहीं आता है, राइट एवरीवन? सो आप ये पॉइंट्स को याद रखे, अभी स्क्वायर्स को देखो, आप आसानी से उसको जल्दी से याद कर सकते हो. इज इट क्लियर? सो दिस आर सम इंटरेस्टिंग पॉइंट्स अबाउट स्क्वायर्स. I'm sure all of you would have understood this. So let's come back to the second part. Before you start, as I mentioned, you should have remembered the squares of 25 numbers, and you also need to remember cubes of 1 to 15 numbers. Guys, आपको 1 से 15 number के cubes की बहुत जरूरत पड़ने वाली है. तो इसको याद रख लो, exam में ना calculator use करने की जरूरत होनी चाहिए, ना उधर calculation करने बैठने की जरूरत होनी चाहिए. आपको इसको याद रख लेना पड़ेगा. तो मैंने आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले किया है, आप चाहो तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है? इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको अच्छे से याद कर लेना. अभी क्लियर एवरीवन? कैन आई एक्सपेक्ट ऑल ऑफ यू टू रिमेंबर दिस क्यूब बाय टुमारो? शो मी अ थम्स अप. योर थम्स अप विल बी लाइक योर प्रॉमिस टू मी कि आप कल तक ये याद करके आ जाओगे. 1 से 25 नंबर के स्क्वायर्स एंड 1 से 15 नंबर के क्यूब्स, जल्दी से. आज मैं बहुत सारे प्रॉमिसेस लेने वाला हूं आपसे. कम ऑन, आई वांट ऑल माय व्यूअर्स टू शो मी थम्स अप. इतना तो कर ही सकते हैं दोस्तों. It's equivalent to remembering 3 friends' mobile numbers, यार इतना simple है. 3 लोगों के mobile number याद रखने बस, ठीक है? Great. तो मैं कल सबको पूछूंगा, and I want all of you to remember. Now, guys, another thing that I normally recommend students is to remember certain powers of this digits 2, 3, and 5. Guys, 2 की 10 power तक value याद रख लेना. जैसे 2:2 आपको पता है 4 है, 2:3 8, 2:4 16. काफी लोगों को 2:5 और 6 तक याद होता है, लेकिन ये सब आपको याद रखना है, अप टू 10 तक याद रखना है. आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? इन फैक्ट यू शुड बी एबल टू टेल मी दिस पावर्स लाइक दिस. लेट मी टेल यू. सो 2:1 to 2:10 में यहां पे आपको बोल के दिखा रहा हूं एवरीवन. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024. मैंने सारी पावर बोल दी. आपको बिल्कुल वैसे ही याद होनी चाहिए, ठीक है? आपको बिल्कुल वैसे ये पावर याद होनी चाहिए, ठीक है? तो ये भी कल तक हो जाना चाहिए. बहुत ही सिंपल है. गाइस सेम वे, राइट? ओके मोहित, इतना लंबा नहीं चाहिए मुझे, ठीक है? इतनी छोटी चीज के लिए नेक्स्ट मंथ तक जाने की जरूरत नहीं है, कल ही हो जाना चाहिए. गाइस सेम वे यू नीड टू रिमेंबर पावर्स ऑफ 3 अप टू 3:6. ये 3:6 तक याद रखना, एंड सेम वे 5:6 तक याद रखना. गाइज वी यूज देम सो फ्रीक्वेंटली, वी यूज देम सो फ्रीक्वेंटली दैट इट्स बेटर टू रिमेंबर देम वेल इन एडवांस, ठीक है? इमरान जाइन, व्हाई डू यू वांट टू डाउनलोड द वीडियोस? आप ऑफलाइन में उसको सेव करके रख सकते हो. यूट्यूब आपको वो फीचर प्रोवाइड करता है, ऑफलाइन में आप सेव करके रखो, ठीक है? अदरवाइज ऑन अनअकैडमी लर्निंग ऐप, इफ यू आर अ प्लस सब्सक्राइबर, तो आप सारे वीडियो डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है? जो मेरे सेशन के वीडियो है वो अनअकैडमी लर्निंग ऐप से आप डाउनलोड कर सकते हो, अगर आप प्लस सब्सक्राइबर हो. तो प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको ये फीचर मिलता है. वन लास्ट थिंग गाइज दैट आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू इज ट्राई टू रिमेंबर टेबल्स ऑफ अप टू 20 नंबर्स. टेबल्स अगर आपके अच्छे हो गए, दिस विल हेल्प यू इन मेकिंग फास्टर कैलकुलेशंस. इसके बिना एक चीज में एक बहुत ही सिंपल सा आपको एक छोटा सा पॉइंट बताता हूं. गाइज आई हैवंट सीन अ सिंगल स्टूडेंट हु हैज गॉट 80 प्लस परसेंटाइल इन कैट जिसको 20 तक के टेबल्स याद ना हो.
दोस्तों तो अगर मतलब इससे ये प्रूव होता है ठीक है कि अगर आपको 80 के ऊपर भी जाना है कैट में, आपको 20 तक के टेबल्स तो आने ही चाहिए। मतलब इतना आपका कैलकुलेशन स्ट्रांग होना चाहिए कि आप 17x6 ऐसे करने नहीं बैठते हो कि 17x6 6 7 42 2 4 is carry, ऐसे करोगे आप 80% के ऊपर भी नहीं जाओगे। 17x6 102 आपको याद ही होना चाहिए ठीक है। हाँ आशीष, 12 तक नहीं चलेगा मेरे दोस्त, 20 तक करना पड़ेगा। अभी क्लियर एवरीवन? सो ऑल दिस थिंग्स आर प्रीकर्सर टू आवर कैट प्रिपरेशन। सो लेट्स बिगिन विद आवर एक्चुअल प्रिपरेशन। ओके वंस अगेन गाइस, बिल्कुल अच्छे से हर रोज 2 बजे आपको यहां पे आ जाना है फॉर नेक्स्ट 15 डेज। 15 डेज के लिए हर रोज आपको 2 बजे आ जाना है। संडे क्लास नहीं रहेगा, संडे दोपहर में आप बिरयानी खा के सो सकते हो ठीक है, जैसे मैं सोता हूं। बट बाकी के दिन मंडे टू सैटरडे आपको यहां पे 2 बजे आ जाना है। अभी क्लियर एवरीवन? राइट, एक्सीलेंट। ओके चलो, सो अभी हम शुरू करते हैं बहुत ही बेसिक चीज से कि कैलकुलेशन कैसे फटाफट किए जाए। गाइस कैलकुलेशन बिल्कुल माइंड में होने चाहिए आज के बाद से। अगर ऐसे नंबर्स आते हैं कैलकुलेशन के लिए, आप पेन पेपर यूज नहीं करोगे ठीक है। चलो लेट्स सी। तो जैसा मैंने आपको बताया 69+23 आपको करना है दोस्तों, तो दो तरीके हैं। आप 69 में 23 का पहले 3 ऐड कर दो, ये सारा माइंड में करना है। सो 69+3 कितना हो गया 72। अब उसमें बाकी का ये 20 ऐड कर दो तो ये आ गया 92, एक तरीका हो गया ठीक है। द अदर वे ऑफ थिंकिंग इज आप बैलेंस आउट करो, जितना हो सके उतने टेंस एंड हंड्रेड्स के मल्टीपल क्रिएट करो। जैसे यहां पे अगर मैं 23 से एक यहां पे शिफ्ट कर देता हूं तो कहने से 69+1 70 हो जाएगा। अब 23 का कितना बचा, 22 बचा। सो 70+22 कितना हो जाएगा, 92 हो जाएगा कि नहीं दोस्तों? क्या ये समझ में आ रहा है सबको? विशाल यस, फॉर ऑल माय सेशंस गाइस यू कैन एक्सेस द पीडीएफ्स। आपको मेरे हर एक सेशन के पीडीएफ मिलेंगे। आप अगर ये सेशन का डिस्क्रिप्शन देखोगे ना, ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन देखो, उधर यूआरएल्स है, यू कैन एक्सेस माय प्रीवियस सेशन करके यूट्यूब के और अनअकैडमी लर्निंग ऐप के। तो उसमें हर एक वो वीडियोज मैंने जहां पर रखे हैं उसके साथ में मैंने पीडीएफ डाउनलोड करने के यूआरएल भी रखे हुए। अगर कोई भी दिक्कत होती है आप मेरे ग्रुप पे मुझे पिन करना और मैं आपको फिर से वो यूआरएल शेयर करूंगा। आई विल शो यू हाउ टू डू इट, इट्स अ वेरी सिंपल थिंग एवरीवन। यस हाय ईशा, गुड आफ्टरनून। राइट सो गाइस वंस अगेन, क्या सब लोगों को ये क्लियर है कैसे किया हमने? 69+1 कर दो 70+20 कर दो 92, या फिर पहले 69 में ये 3 ऐड कर दो 72+20 कर दो 92। अब कैसे भी करो बट आंसर आपका माइंड में आना चाहिए ठीक है। चलो सो प्लीज ट्राई फॉर दिस वन इन द सिमिलर वे। एवरीवन टेल मी द आंसर, कम ऑन क्विकली। डू नॉट यूज पेन एंड पेपर, भले ही गलत आंसर आ जाए किसी को कुछ नहीं दिखाना है ठीक है। आंसर भले ही गलत आए बट आप करोगे माइंड में, प्लीज ट्राई टू बैलेंस इट आउट या फिर जैसे आपको करना है। जैसे मैं क्या करूंगा, 64 में से 3 यहां पे शिफ्ट कर दूंगा और 1 यहां पे शिफ्ट कर दूंगा तो ये मेरे नंबर बन गए 130, ये नंबर बन गया 150। 130+150 करना तो आसान है और यहां पे बचेगा 60। आर यू गेटिंग दिस पॉइंट गाइस? क्या ये सबको समझ में आया ये मेथड जो मैंने बताया? 64 से मैंने 3 यहां पे शिफ्ट कर दिया, 1 यहां पे शिफ्ट कर दिया तो ये नंबर अभी मेरा बन गया 130, ये 149 का बन जाएगा 150 और 64 की जगह पे क्या बचेगा, 60 बचेगा। सो 130+150 हम माइंड में कर सकते हैं 280, 13+15 28 तो होता है ना, तो 130+150 is 280+60 कितना हो जाएगा 340 हो गया। गाइस प्लीज पुट दिस थिंग इन प्रैक्टिस एंड आई एम श्योर यू विल फाइंड इट इफेक्टिव। द किड इन द बॉटम राइट इज स्टडिंग इन कंप्लीटली रॉन्ग पोस्चर। अरे मेरे दोस्त अर्पण तुम आ गए ओके यार, वो उस बच्चे की मर्जी ठीक है, तुम उसमें भी क्यों घुस रहे हो? वो देखो कि वो स्टडी कर रहा है, ये मत देखो वो कौन से पोस्चर में स्टडी कर रहा है ठीक है। वो बच्चा है, मन का सच्चा है लेकिन अकल का थोड़ा सा कच्चा है। राइट अर्पण, यस ओके चलो दोस्तों
राइट, उसको उसकी तरीके से स्टडी करने दो, एटलीस्ट ही स्टडिंग. करेक्ट गाइस, आई एम श्योर ऑल ऑफ यू अग्री विथ मी. हाँ, अरे बिल्कुल अच्छे, ऐसे ही करो दोस्तों. इससे बेली कम होती है, इससे बेली कम होती है. ठीक है, या ग्रेट. सो आई एम श्योर ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टूड दिस. लेट्स टेक वन मोर क्वेश्चन. एवरीवन प्लीज टेल मी दिस वन. प्लीज डू नॉट यूज पेन एंड पेपर. हाय आशीष, गुड आफ्टरनून. विष्णु, प्रिंस, यस. अरे अर्पण, अर्पण है, पता नहीं उसने अपनी लाइफ किसके लिए अर्पण करी हुई है. समीर, एक्चुअली आई हैव सीन योर क्वेरी फॉर दैट डीआई वीडियो जो आपने कमेंट सेक्शन में डाली है. समीर, अनफॉर्चुनेटली आई वाज जस्ट ऑक्यूपाइड विद समथिंग एल्स, सो आई कुडंट रिवर्ट, बट आई विल पोस्ट माय कमेंट ओवर देयर ओनली. ठीक है गाइज, मेरे कोई भी वीडियो के बाद में अगर आपको कोई भी क्वेरी आती है कोई भी सेशन में, उसके कमेंट सेक्शन में डालो, जैसे समीर संग्राल ने डाली थी. ठीक है ना, मैं उधर रिप्लाई करूंगा कि सर यहां पे आपने ऐसा क्यों किया है. आई विल रिप्लाई ओवर देयर इटसेल्फ. हाँ समीर, एंड आई नो एवरी ऑफ माई स्टूडेंट. मैं अपने हर एक स्टूडेंट को याद रखता हूँ, खास करके जो मुझे चैट बॉक्स में आंसर करते हैं. राइट, तो आप प्लीज मेरे साथ इंटरेक्ट करो. तो जब आपने देखा होगा, मैं अपने ग्रुप पे काफी सारे स्टूडेंट्स को सजेशन देखता हूँ. किसी ने लिखा सर 91% पे मुझे कौन से आईआईटी से कॉल आएगा, सो आई गाइड देम कि भी आप ये कॉलेज के लिए चांसेस ले सकते हो और ये कॉलेज से आपको श्योर शॉट आएगा. राइट, सो ट्राई टू स्टे इन टच विथ मी, ट्राई टू इंटरेक्ट विथ मी, सो आई अंडरस्टैंड व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स एंड व्हाट आर योर वीकनेसेस. ओके फाइन, एक्सीलेंट. सो गाइज यस, इसको अगर मुझे करना है तो आप क्या कर सकते हो, पहले ये दो नंबर को सॉल्व कर लो, क्योंकि मुझे दिख रहा है 7 + 3 = 10 हो जाएगा. तो 47 + 63 क्या होगा, कहने से दिस इज 110 एवरीवन. और मैं क्या कर सकता हूं, ये 222 से 1 यहां पे ऐड कर देता हूं, तो इसको मैंने 120 बना दिया. अब मुझे ऐड क्या करना बचा, 221. आई एम जस्ट शोइंग यू अ थिंकिंग प्रोसेस, आई एम जस्ट शोइंग यू अ थिंकिंग प्रोसेस. ऐसा कुछ भी जरूरी नहीं है कि आपको ऐसे करना है. अल्टीमेटली यू नीड टू गेट फास्ट एंड एक्यूरेट आंसर, ठीक है, विदाउट यूजिंग पेन एंड पेपर. ये चीज तो श्योर है, जब भी आप पेन उठाते हो आपकी स्पीड कम हो जाती है. यू नो देर इज अ नाइस सेइंग गाइस, देर इज अ नाइस सेइंग, यू यू नीड नॉट राइट, टू गेट इट राइट. ठीक है, ये एंट्रेंस एग्जाम के लिए एक गुरु मंत्रा है. यू नीड नॉट ट्राई टू गेट इट राइट गाइज, रिमेंबर दिस एंड यू विल स्टार्ट बिलीविंग इट इन दैट. ओके, सो डेफिनेटली दिस विल बी वॉट 230, 230 प्लस 221 इज 451. याप, है ना. ओके सो आप इस तरीके से भी इसको कर सकते हो, अल्टीमेटली आंसर आना जरूरी है. चलो, सो नाउ गाइस सब्ट्रैक्शन. अब सब्ट्रैक्शन ऑफ कोर्स काफी लोग करते हैं, बट ये तो मैं कभी रेकमेंड नहीं करूंगा. बोरो करो, कैरी करो, इतना टाइम किसके पास है दोस्तों. 4 में से 7 जाएगा नहीं, तो यहां पे 0 किया, यहां पे 14 किया, ये सब पता होना चाहिए लेकिन करना नहीं चाहिए आइडियली. तो मैं आपको सब्ट्रैक्शन के लिए एक सिंपल सा अप्रोच बता देता हूं. देयर इज अ मेथड कॉल्ड माइलस्टोन मेथड. हाँ, माइलस्टोन मेथड. ठीक है, मैं हमेशा ये स्टूडेंट्स को सिखाता हूं. तो लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस माइलस्टोन मेथड फॉर सब्ट्रैक्शंस. एवरीवन ध्यान से सुनो. यू नो, आप सपोज पुणे से मुंबई जा रहे हो, पुणे से मुंबई जा रहे हो, तो बीच में आपने एक स्टोन देखा जो आपको बताता है कि ये डिस्टेंस इतना है और ये डिस्टेंस इतना है. तो डेफिनेटली आप टोटल डिस्टेंस फाइंड कर सकते हो. एग्जैक्टली द सेम वे, एग्जैक्टली द सेम वे यहां पे मैं क्या करूंगा, मेरे नंबर्स है 214 एंड 167. मैं बीच में एक कन्वीनियंट नंबर ले लेता हूं जो माइलस्टोन का काम करेगा, 200. बीच का एक कन्वीनियंट नंबर ले लिया मैंने. अब मैं ये देखूंगा ये कितना दूर है इससे, 14. ये कितना दूर है इससे, कैन आई से दिस इज 20 33 अवे. सो ये कितना हो गया, 14 + 33 इट्स 47. गाइस अगर आप इसको माइंड में करोगे ना तो काफी आसान रहेगा. राइट, आप ये सोचोगे कि 167 में मैं क्या ऐड करूंगा, तो मैं 200 जाऊंगा.
ठीक है, तो 33 ऐड करेंगे और 200 में मैं क्या ऐड करूंगा, तो मैं 214 जाऊंगा, तो 14 ऐड कर दो. सो एक्चुअली द गैप बिटवीन दिस 167 एंड 214 इज डेफिनेटली 47. ऑफ कोर्स आप इससे फास्ट कर सकते हो, नथिंग लाइक दैट, बट यस दिस वुड हेल्प यू. एटलीस्ट आपका पेन साइड में रखने में तो मदद मिलेगी. फिर आगे जाके आप इसको कितना फास्ट करते हो, यू कैन क्रिएट योर ओन मेथड. क्या पता एक साल बाद आपका खुद का वीडियो आ जाए YouTube पे, विच बिकम्स अ वायरल वीडियो, द बेस्ट मेथड फॉर सब्ट्रैक्शन. तो गाइज ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने बताया मैं फैकल्टी हूँ मतलब मैं हमेशा सही होता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है. ये एडिशन सब्ट्रैक्शन वगैरह के लिए आप अपने मेथड निकाल सकते हो, राइट? एवरीवन थिंक्स इन अ डिफरेंट वे. हाँ आशीष, सो दैट्स अ रेफरेंस पॉइंट. लेट मी टेक अनदर एग्जाम्पल. जैसे अगर मुझे ये कैलकुलेशन करना है 2307 माइनस 1984, अब मैं कैसे करूंगा? तो यहां पे मैं माइलस्टोन ले लूंगा 2000, एक कन्वीनियंट नंबर ले लिया 2000. कैन आई से 2307 2000 से 307 दूर है, 1984 2000 से 16 पीछे है. सो टोटल गैप कितना हो गया, 307 प्लस 16 323, एज सिंपल एज दैट. और ये सारा माइंड में करो. यस ईशानी जस्ट चेक, सॉरी पल्लवी प्लीज चेक योर कैलकुलेशन, इट्स नॉट 343, इट हैज टू बी 323. यस दैट्स करेक्ट. ओके एवरीवन, सो आई एम श्योर ऑल ऑफ यू आर क्लियर विद द बेसिक थिंग्स. गाइज वी हैव जस्ट स्टार्टेड, अभी आज के सेशंस, आज का जो एक्चुअल एजेंडा है वो तो मैंने शुरू ही नहीं किया है. हम तो अभी सिर्फ कैलकुलेशन की बात करें, वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट बिफोर यू स्टार्ट, बिफोर यू स्टार्ट. ठीक है ना, हम तो सिर्फ इसकी बात करें अब तक, अभी तक तो हमने शुरू भी नहीं किया है. सो जस्ट इमेजिन हाउ दिस सीरीज ऑफ सेशंस गोइंग टू बी. तो मैं आपको फिर से बताता हूं कि अगर आप इसको रेगुलरली अटेंड करोगे गाइस, यू विल गेट मैक्सिमम बेनिफिट, यू विल गेट मैक्सिमम बेनिफिट. सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएंगे, राइट? डीआई के लिए ले लो या फिर आप क्वांट के लिए ले लो, सबके लिए ये सेशंस हेल्पफुल रहेंगे. चलो, और ऑफकोर्स मैं काफी सारे पजल्स वगैरह भी देता रहूंगा, so you will also be able to improve your logic, right? Okay, great. So we have almost 45 students and अभी तक like तो 31 है, 45 students and 31 like, बड़ी नाइंसाफी है ये तो. हाँ तो ये तो नाइंसाफी हो गई यार. Come on guys, hit the like button. Everyone, what are you waiting for? हाँ एक्सेलेंट. चलो सो गाइज, अभी जो मेथड मैं आपको सिखाने जा रहा हूं, ठीक है, उससे आप एक से लेके 125 नंबर के स्क्वायर्स बिल्कुल ऐसे चुटकियों में बता दोगे मुझे. 1 to 125 नंबर्स के स्क्वायर्स यू विल बी एबल टू आंसर इन अबाउट 3 to 4 सेकंड्स. जैसे अगर मैं आपको पूछता हूं व्हाट इज द स्क्वायर ऑफ 89, व्हाट इज द स्क्वायर ऑफ 89, सो आप सीधा मुझे बता दोगे सर इट्स 7921. इतना फास्ट आपका आंसर आएगा, इतना फास्ट कैलकुलेटर भी इतना फास्ट नहीं कर सकता. ठीक है, सो एवरीवन यस प्लीज गेट रेडी फॉर दिस अमेजिंग टेक्निक. ओके सो वी आर गोइंग टू लर्न सम मेथड्स फॉर स्क्वायर्स, क्योंकि कोई भी एंट्रेंस एग्जाम आप ले लो, चाहे बैंक एग्जाम ले लो या एमबीए एंट्रेंस एग्जाम ले लो, आपको एक से लेके 125 नंबर के स्क्वायर्स काफी फ्रिक्वेंटली यूज करने पड़ते हैं. यू रिक्वायर टू यूज दिस मैनी स्क्वायर्स. अब इतने सारे स्क्वायर्स तो मैं याद नहीं रख सकता, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि 1 टू 25 के स्क्वायर्स आप याद कर लो, ये आपने याद कर लिए. अब हम दो मेथड सीखेंगे, बेस 50 मेथड एंड बेस 100 मेथड. दिस मेथड्स आर फ्रॉम वेदिक मैथ्स विच वाज इन्वेंटेड बाय ऋषि मुनि समवेयर इन 16th-17th सेंचुरी, एंड दैट्स व्हाई यू विल फाइंड सम फनी नेम्स. बेस 50, बेस 100, बेबी को बेस पसंद है, ठीक है, ये थोड़ा अलग हो गया, बट ऐसे कुछ अलग अलग मेथड्स आएंगे आपको, राइट? एंड यू विल अंडरस्टैंड देम एंड यू विल बी एबल टू क्विकली सॉल्व इट. So let's understand this guys, come on, chal. Yeah, so base 50 method se jaisa maine kaha 26 se leke 75 numbers ke hum squares find kar payenge. Ab main example le leta hu, suppose mujhe 54 ka square find karna hai, dhyan se sunna mujhe, 54 ka square find karna hai. So guys Vedic maths hai, we are talking about Vedic maths. So Vedic maths mein normally answer aapko parts mein milenge, to yahan pe answer do part mein aayega. This is called left part of, this is called right part of the answer. This is called left part of the answer. This is the first step. Okay. अब आपको क्या करना है, ये number जो है आपका
54 उसको आप बेस से कंपेयर करोगे, यू विल कंपेयर इट विद द बेस. सो 54 50 से कम है या ज्यादा है? ज्यादा है. कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है. तो यहां पे राइट पार्ट में अब 4 का स्क्वायर लिखोगे. इज दैट क्लियर एवरीवन? मैंने क्या किया फिर से एक बार, जो भी नंबर का स्क्वायर फाइंड करना था उसको मैंने 50 से कंपेयर किया, जितना ज्यादा है उसका स्क्वायर करके राइट पार्ट में लिखा. लेफ्ट पार्ट में क्या करेंगे? अब ये लेफ्ट पार्ट वाला ध्यान से सुनो, जितना भी आपका ज्यादा था नंबर उतना आप 25 में ऐड करोगे. 25 में ऐड करोगे, ये 25 आपको याद रख लेना है, इट्स पार्ट ऑफ द मेथड. हमेशा आप 25 में ही ऐड करोगे, याद रहेगा इतना. सो गाइस ये 25 प्लस 4 कितना आएगा? 29. 4 का स्क्वायर कितना आया? 16. सो दिस इज द स्क्वायर ऑफ द नंबर 2916. यस सिद्धार्थ, यू हैव राइटली मेंशन दैट. क्या ये सबको समझ में आया दोस्तों? अगर समझ में आया तो जल्दी से मुझे थम्स अप दिखाओ. कम ऑन एवरीवन, क्विकली शो मी अ थम्स अप. मैं ऑफकोर्स और 4 एग्जाम्पल लेने वाला हूं, आई एम गोइंग टू टेक 4 मोर एग्जाम्पल्स. बट क्या आपको आइडिया आ गया क्या करना है? आंसर 2 पार्ट्स में आएगा, लेफ्ट पार्ट राइट पार्ट. कंपेयर द नंबर विद द बेस, जितना कम या ज्यादा है उसका स्क्वायर करके राइट पार्ट में लिख दो, और जितना ज्यादा है उतना 25 में ऐड करो. अगर कम होगा तो 25 से सब्ट्रैक्ट करेंगे. एज सिंपल एज दैट. यस, हाँ, प्रिया इज सेइंग वंस अगेन. ओके, हाउ अबाउट अदर्स? चलो लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल. गाइज हम बहुत सारे एग्जाम्पल लेने वाले हैं, डोंट वरी, प्लीज डोंट वरी, प्योर अटेंशन. एक और एग्जाम्पल ले लेता हूं. सपोज मुझे 42 का स्क्वायर फाइंड करना है. एवरीवन, आई वांट टू फाइंड आउट स्क्वायर ऑफ 42. फिर से आंसर मेरा 2 पार्ट में आएगा, राइट पार्ट एंड लेफ्ट पार्ट. क्या करो, नंबर को कंपेयर करो 50 से, कितना कम है यहां पे? 8 कम है. सो राइट पार्ट में जितना कम है उसका स्क्वायर लिख दो, 8 स्क्वायर. यहां पे 4 ज्यादा था तो मैंने 4 का स्क्वायर लिखा, यहां पे 8 कम है तो 8 का स्क्वायर लिख दिया. अब गाइज ये नंबर आपका 8 कम है, इसलिए लेफ्ट पार्ट के लिए मैं क्या करूंगा, 25 में से वो 8 सब्ट्रैक्ट करूंगा. कम है तो 25 से सब्ट्रैक्ट करोगे, ज्यादा है तो 25 में ऐड करोगे. नहीं वैष्णवी, 16 नहीं आएगा, 3316 नहीं आएगा. लेट्स अंडरस्टैंड, 25 माइनस 8 कितना होगा? 17. 8 का स्क्वायर कितना होगा? 64. सो 1764 विल बी द स्क्वायर. Everyone, is that clear? Is that clear? Come on, quickly show me a thumbs up. अगर ये दो example समझ में आए, 54 का square और 42 का square, तो जल्दी से मुझे thumbs up दिखा दो. Yes, amazing. राइट, ओके. अब गाइज यहां पे एक छोटा सा टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड है, प्लीज अंडरस्टैंड द टर्म्स एंड कंडीशंस आर अप्लाइड. मैंने ये एस्ट्रिक बना लिया. सो व्हाट आर दिस टर्म्स एंड कंडीशन? गाइज द कंडीशन इज राइट पार्ट में एग्जैक्टली 2 डिजिट रिजल्ट होना चाहिए. राइट पार्ट में एग्जैक्टली 2 डिजिट रिजल्ट होना चाहिए. जैसे 4 का स्क्वायर क्या आया था? 16. इट वॉज अ 2 डिजिट नंबर. 8 का स्क्वायर क्या आया? 64. अगेन अ 2 डिजिट नंबर. वॉट इफ आई गेट मोर देन 2 डिजिट नंबर इन द राइट पार्ट या लेस देन 2 डिजिट नंबर इन द राइट पार्ट? सो लेट्स अंडरस्टैंड दैट थिंग एवरीवन. अच्छा, उससे पहले मैं आप सबको बता देता हूं, आज शाम को 6 बजे, गाइज एट 6 PM मेरा DI का सेशन है. सो प्लीज अटेंड इट ओवर हियर इटसेल्फ. तो सब लोग अटेंड करोगे DI का सेशन. मैंने जस्ट कल से ही DI की नई सीरीज शुरू करी है, कैलकुलेशन बेस्ड DI फॉर कैट एंड सीमेंट. ओके, तो अगर आप लोग अब तक मेरे ग्रुप में नहीं हो तो ज्वाइन माय टेलीग्राम ग्रुप, द लिंक हैज बीन प्रोवाइडेड इन द डिस्क्रिप्शन, ताकि आप कोई भी सेशन मिस ना करो. राइट, ओके. सो गाइज वंस अगेन लेट्स टेक फ्यू मोर एग्जांपल्स. राइट, सपोज मुझे 48 का स्क्वायर फाइंड करना है या मुझे 61 का स्क्वायर फाइंड करना है, तो कैसे करेंगे? अब यहां पे देखो प्रॉब्लम क्या आएगा. जब मैं 48 का स्क्वायर फाइंड करना चाहता हूं तो 48 इज 2 लेस देन 50, दो ही कम है 50 से. तो राइट पार्ट में क्या लिखेंगे? 2 स्क्वायर. और लेफ्ट पार्ट में क्या लिखेंगे? 25 माइनस 2. 25 माइनस 2 तो 23 आ जाएगा, लेकिन ये 2 स्क्वायर कितना आएगा? 4 आएगा. तो 4 को हम 2 डिजिट फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं? कैन आई से 4 को मैं 2 डिजिट फॉर्म में 04 लिख सकता हूं? राइट, सो इन द राइट पार्ट विल राइट 04 इंस्टेड ऑफ 4, विल राइट 04 बिकॉज वी वॉन्ट टू हैव 2 डिजिट रिजल्ट इन द राइट पार्ट.
क्या ये सबको क्लियर है? इनफैक्ट काफी सारे स्टूडेंट्स ने तो पहले से ही बता दिया था कि यस इट शुड बी 2304, है ना। सेम वे गाइज, अगर मैं सपोज 61 का स्क्वायर लेता हूं, अब 61 50 से कितना ज्यादा है? कैन आई से 61 इज 11 मोर देन 50? सो राइट पार्ट क्या आएगा? 11 का स्क्वायर आएगा, और लेफ्ट पार्ट क्या आएगा? 25 प्लस 11। तो 25 प्लस 11 क्या होता है? 36। और 11 का स्क्वायर कितना होता है? 121। हमें कितने डिजिट रखने हैं? दो ही डिजिट रखने हैं। तो एक्स्ट्रा डिजिट को हम क्या करेंगे? ये दो डिजिट तो हम रख देंगे, लेकिन ये जो एक्स्ट्रा डिजिट है उसको क्या करेंगे? उसको कैरी ओवर कर देंगे लेफ्ट पार्ट में। तो 36 प्लस 1 कितना हो जाएगा? 37। और ये 21 एज इट इज। तो ये आपको छोटा सा एडजस्टमेंट करना था क्योंकि टर्म्स एंड कंडीशंस वर अप्लाइड। हाँ पल्लवी, अगर नंबर 50 से ज्यादा है तो 25 में ऐड करोगे जितना ज्यादा है उतना, अगर नंबर 50 से कम है तो 25 से सब्ट्रैक्ट करोगे। अगर राइट पार्ट में सिंगल डिजिट रिजल्ट आता है तो जीरो इंसर्ट कर देना है, अगर दो से ज्यादा डिजिट का रिजल्ट आता है तो एक्स्ट्रा डिजिट को कैरी ओवर कर देना है। इज दैट पॉइंट क्लियर एवरीवन? यस, ऑसम। अच्छा किसी ने मुझे ये तो पूछा नहीं कि सर ये 25 ही क्यों, मतलब 26 क्यों नहीं, 35 क्यों नहीं, वाई 25? Aren't you curious कि सर हम हमेशा ये 25 में ही क्यों ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं? कम ऑन गाइज, व्हाट्स द रीजन व्हाई डू वी ओनली ऐड इन 25? अच्छा दो और लाइक बाकी है, जल्दी से मुझे दो लाइक दिला दो, 50 तक पहुंचा दो। हु विल गेट मी टिल 50? कौन मेरा हाफ सेंचुरी कंप्लीट कराएगा दोस्तों? कम ऑन, यस। सो एज भरत अरविंद मेंशन, 50 स्क्वायर इज 2500 गाइज, दैट इज द रीजन। 50 का स्क्वायर 2500 होता है, लेट्स अंडरस्टैंड इट गाइज। जब मैंने आपको कहा 54 का स्क्वायर फाइंड करो, तो क्या हम इसको लिख सकते हैं 50 प्लस 4 होल स्क्वायर? ठीक है, यहां पे मैं ए स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर यूज करता हूं तो क्या आएगा? 50 का स्क्वायर कितना होगा? 2500 प्लस 2 टाइम्स 50 इंटू 4 आएगा, प्लस 4 का स्क्वायर आएगा, करेक्ट, ए स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर, ऐसा हो गया। यहां पे मैं लिख देता हूं 50 स्क्वायर प्लस 2ab प्लस दिस वन, तो ये कितना आ गया? 2500 प्लस 400, ये 2 इंटू 50 क्या हो जाएगा? हमेशा 100 ही होने वाला है, प्लस 16। तो चूंकि यहां पे दो डिजिट जीरो है इसलिए 16 एज इट इज आंसर में चला जाएगा, राइट? ये 16 एज इट इज आंसर में चला जाता है। और ये 25 में क्या ऐड करोगे आप? 4 ऐड करोगे तो कितना आएगा? 29। तो पूरा वैदिक मैथ्स एलजीब्रिक फॉर्मूले को यूज करके बनाया गया है दोस्तों। क्या ये समझ में आया सबको? यस भरत, एज यू सेड दैट्स करेक्ट। यस गाइस, सो आई एम श्योर ऑल ऑफ यू आर क्लियर विद द मेथड्स दैट आई हैव एक्सप्लेन, राइट? सो आई थिंक आवर टाइम इज ओवर फॉर टुडे गाइस, एक घंटा निकल गया। आई एम श्योर ऑल ऑफ यू वुड हैव एंजॉयड दिस सेशन, सो सिमिलरली ज्वाइन मी एट 6 PM ऑन यूट्यूब एंड 8 PM ऑन अनअकैडमी ऐप, सो दैट यू कैन हैव रॉक सॉलिड प्रिपरेशन फॉर योर कैट 2021 और वॉट एवर अदर एंट्रेंस एग्जाम दैट यू आर प्रिपेयरिंग फॉर। ठीक है, अगर आप बैंक एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो, दिस सीरीज ऑफ सेशंस विल बी इक्वली हेल्पफुल, मेरे हर एक सेशन, क्योंकि अल्टीमेटली सब में आती सेम चीज है ना। सो कीप अटेंडिंग गाइस एंड विल कीप लर्निंग। तो आज के लिए हम यहाँ पर रुकते हैं, टुमारो विल कंटिन्यू एंड विल गो इन अ वेरी स्टेप बाय स्टेप मैनर। वी रियली डोंट हैव एनी हरी कि हमें 10 दिन में खत्म करके रख देना है, ऐसा कुछ नहीं है, हम आराम से करेंगे उसको। या सो थैंक्स फॉर बीइंग हियर एंड थैंक्स फॉर लाइकिंग दिस। नाउ एज पार्ट ऑफ दिस बेसिक्स ऑफ मैथ्स, दिस आर द टॉपिक्स दैट वी आर गोइंग टू कवर, राइट? ऑलमोस्ट आई हैव प्रिपेयर्ड कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट ऑफ टॉपिक्स, राइट? एंड वी आर गोइंग टू कवर एवरीथिंग विच इज रिक्वायर्ड फॉर यू टू बी वेल वर्स्ड विथ द बेसिक्स ऑफ क्वांटिटेटिव एबिलिटी, राइट? वंस यू आर थरो विथ दिस टॉपिक्स गाइस, ट्रस्ट मी यू विल बी एबल टू ईजिली ग्रास्प द अदर यू नो एडवांस लेवल टॉपिक्स ऑफ क्वांटिटेटिव एबिलिटी। सो कीप बींग हियर एवरी डे एट 2 PM।
Now, let me tell you, I mean, let me give you a glimpse of what we are going to do today. Guys, do one thing. Just if you want, you can use calculator. टेक एनी नंबर फ्रॉम 1 to 150. आप एक से लेके 150 तक कोई भी एक नंबर ले लो, उसका क्यूब करो. सपोज मैंने एक नंबर लिया, उसका क्यूब करो एंड टाइप द क्यूब इन द चैट बॉक्स. सिर्फ क्यूब चैट बॉक्स में टाइप करो, ठीक है? आई टेल यू विच नंबर हैव यू टेकन. एवरीवन, चलो लेट्स डू इट. हाई प्रतीक्षा, हाई आयुष, एंड दिस इज वॉट आई एम गोइंग टू टीच यू. हाउ कैन यू फाइंड आउट क्यूब रूट ऑफ एनी परफेक्ट क्यूब नंबर? बट बिफोर दैट, लेट मी गिव यू अ ग्लिम्स. सो वंस अगेन गाइज, प्लीज टेक अ नंबर फ्रॉम 1 to 150. बहुत बड़ा नंबर मत लेना, थोड़ा सा आप कोई भी नंबर ले सकते हो, बट अप टू 150, 130, 140 तक ले सकते हो. एंड उसका क्यूब करके चैट बॉक्स में टाइप करो. ओके, सो हियर प्रिया हैज रिटन वन नंबर. गाइज, आई एम नॉट यूजिंग कैलकुलेटर, सी आई एम इन फ्रंट ऑफ यू. सो द नंबर दैट प्रिया हैज टेकन इज 405224. द क्यूब ऑफ दिस नंबर, दिस क्यूब रूट ऑफ दिस नंबर इज 64. दिस नंबर, सॉरी, 74. गाइज, दिस नंबर इज क्यूब ऑफ 74. इज दैट करेक्ट प्रिया? इफ यू कैन जस्ट क्विकली कंफर्म. प्रिया चावला, इज इन दैट क्यूब ऑफ 74? यस सागनिक, 729 तो आपको भी पता होगा, 9 का क्यूब है, तो वो तो कोई पूछने वाली बात नहीं है. चलो लेट मी टेक सम अदर नंबर गाइस एंड सी. आई एम गोइंग टू टीच यू द सेम थिंग. सो एट द एंड ऑफ दिस सेशन यू विल ऑल्सो बी एबल टू फाइंड आउट दिस क्यूब. फॉर एग्जाम्पल, प्रिंस हैज टेकन वन नंबर 421875. 421875. ओके, आप लोग काफी मुझे सिंपल नंबर दे रहे हो, बहुत ही आसान हो जाएगा मेरे लिए क्यूब फाइंड करना. 75 का क्यूब है प्रिंस, सही है? इज दैट करेक्ट? 421875, ये तो बहुत ही आसान नंबर है. 75 का क्यूब है प्रिंस, इज दैट करेक्ट? कैन यू प्लीज कंफर्म गाइस? वंस अगेन, सी आई एम नॉट यूजिंग एनी कैलकुलेटर, आई एम जस्ट यूजिंग वेदिक मैथ्स, राइट? सो डू यू ऑल वांट टू लर्न दिस काइंड ऑफ टेक्निक्स? कम ऑन गाइस. चलो एक और नंबर ले लेते हैं. सिद्धार्थ हैज गिवन मी अ नंबर. मैं यहां पे ब्लैक कलर से लिखता हूं सिद्धार्थ का नंबर, ठीक है? सिद्धार्थ हैज गिवन 1481544. 1481544, ये है क्यूब ऑफ 114. सिद्धार्थ, इज दैट करेक्ट? इज इन दैट अ क्यूब ऑफ 114? यस सिद्धार्थ, एम आई राइट? कम ऑन, क्विकली रिस्पॉन्ड. क्या आपने 114 का क्यूब लिखा था? 1481544, दैट्स अ क्यूब ऑफ 114. एम आई राइट और आई एम राइट? यस. सो गाइज, डू यू ऑल वॉन्ट टू लर्न दिस टेक्निक्स? ट्रस्ट मी, आई एम गोइंग टू टीच यू दिस टेक्निक. आई एम गोइंग टू टीच यू ऑल दिस टेक्निक कि मैं कैसे ये निकाल रहा हूं. एंड आपको सिर्फ 5 मिनट लगेंगे ये सीखने के लिए, आपको 5 मिनट लगेंगे. बट जस्ट इमेजिन, अगर आपको ये टेक्निक पता है, आप एग्जाम में काफी चीजें कर सकते हो, राइट? एक आखिरी नंबर ले लेता हूं मैं. सो मनीष इज गिविंग मी वन नंबर. सागनिक इज गिविंग मी फॉर सम रीजन वेरी इजी नंबर. सागनिक, 13 का क्यूब होता है 2197, और पीछे आपने 3 जीरो लगा दिए. सो 130 का क्यूब हो जाएगा 2197 फॉलोड बाई 3 जीरो. ये तो मैंने आपको याद रखने को कहा था, ठीक है ना? तो इतना इजी नंबर आप मुझे दोगे तो मेरे लिए बहुत आसान हो जाएगा. ये तो चीटिंग हो गई, राइट? ओके, जस्ट अ मोमेंट. सो लेट मी टेक मनीष द्विवेदीज नंबर. मनीष इज सेइंग 3307. 3307949949. ओके, सो ये क्यूब होगा, दिस विल बी द क्यूब ऑफ द नंबर 159 और 149, करेक्ट? या इट शुड बी क्यूब ऑफ 149, इज दैट करेक्ट एवरीवन? यस मनीष, क्या ये सही है? 3307949, isn't that a cube of 149? Come on, जल्दी से कंफर्म करो. Yes, okay. So this is how even you can do that. But guys, before we go ahead, now let's begin with the session. I have just given you the glimpse of what we are going to discuss. Of course, हम पहले कल जो हमने स्क्वायर्स के मेथड सीखे थे, हम उसका जल्दी से रिकैप कर लेंगे. विल लर्न सम मोर मेथड्स फॉर स्क्वायर्स, देन वी आर गोइंग टू लर्न द मेथड्स फॉर यू नो द मल्टीप्लीकेशंस, एंड ऑफ कोर्स देन विल लुक एट दिस मेथड्स फॉर स्क्वायर रूट्स एंड क्यूब रूट्स.
So I'm sure all of you are excited. Come on, let's begin. So this is our second session of Vedic Maths, second session of Basics of Maths, and the topic is Vedic Maths Caltech Part 2. कल हमने पार्ट वन किया था, आज पार्ट टू है, राइट? सो लेट मी क्विकली टेल यू द एजेंडा फॉर टुडे सेशन. सो ऑफकोर्स इम्प्रूव्ड स्पीड कैलकुलेशन, कैलकुलेशन शॉर्टकट, स्क्वायर्स, मल्टीप्लीकेशन, स्क्वायर रूट एंड क्यूब रूट्स, दिस इज वॉट वी आर गोइंग टू डिस्कस. ओके एंड गाइज, जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन, सो चैंपियंस लीग इज ऑन द वे, सो इट विल बी कंडक्टेड ऑन 31st Jan. यूज दिस कोड SHA10, एंड इफ यू हैवन डाउनलोडेड अनअकैडमी लर्निंग ऐप, please do it quickly. As I have mentioned earlier also, CAT ke andar calculator allowed hai, but there is no replacement to mental calculation. Just imagine, agar aapko aise koi number ka cube root find karna hai, kya aap isme cube root find kar sakte ho? Nahi kar sakte. Are you getting this point? Aap square root nikal sakte ho. Dekho, square root ka sign diya hai, lekin cube root ka nahi diya hai. So somewhere all the shortcuts will be very useful. So keep attending all the sessions. हमने कल मैंने आपको बताया था, before you start, please remember all these things. कि आप सब लोगों को अभी 1 से 25 नंबर के स्क्वायर्स, 1 से 15 नंबर के क्यूब्स, then power of 2, 3, 5 and tables up to 20. ये याद है, tables के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, but बाकी का एटलीस्ट याद हो जाना चाहिए. ये तीन चीजें आपको याद होनी चाहिए. क्या कर लिया सब लोगों ने ये? Show me a thumbs up. अगर आपने ये कर लिया है तो टेबल्स के लिए यू कैन टेक अबाउट 7 days, ठीक है? बट याद रख लेना दोस्तों, कैसे याद रखना है ये आप जानो, इतना कुछ डिफिकल्ट नहीं है. चलो, सो लेट्स बिगिन गाइस. हमने कल एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन कर लिए थे, आई एम श्योर ऑल ऑफ यू वुड बी क्लियर, राइट? देन हमने बेस 50 मेथड फॉर स्क्वायर किया था, राइट? तो जल्दी से मैं एक टेस्ट ले लेता हूँ आप लोगों का कि कितना याद है आपको. क्या मुझे बता सकते हो 63 का स्क्वायर क्या होगा? What is the square of 63? Come on guys, hit your answer in the chat box. Everyone, what is square of 63? Fast. क्या आपको याद है मेथड? क्या करेंगे, जो भी नंबर का स्क्वायर फाइंड करना है उसको 50 से कंपेयर करोगे. 63 इज 13 मोर देन 50. सिद्धार्थ इज करेक्ट. आयुष, आपने गलत लिखा है. सूर्या, आपने भी गलत लिखा है. सिद्धार्थ एंड भावना हैव आंसर्ड इट करेक्टली. इट विल बी 3969. सो लेट मी एक्सप्लेन इन केस इफ यू वर नॉट देयर. शिवानी एंड अदर्स, सूर्या, पे अटेंशन. अगर सपोज आप कल नहीं थे तो जल्दी से समझ लो, कंपेयर द नंबर विद द बेस. इट्स 13 मोर देन 50, सो राइट डाउन 13 का स्क्वायर इन द राइट पार्ट. लेफ्ट पार्ट में क्या करोगे, जितना ज्यादा है उतना 25 में ऐड कर देना है. ये 25 हमेशा आएगा. इन केस इफ यू मिस्ड माय फर्स्ट सेशन गाइस, प्लीज वॉच दैट सेशन वीडियो. इट्स अवेलेबल इन द प्लेलिस्ट ऑन दिस चैनल. बेसिक्स ऑफ मैथ्स करके आपको पूरा प्लेलिस्ट दिखेगा, उसमें हर एक वीडियो हम रखते जाएंगे. इट विल बी देयर टिल इटर्निटी. ओके, सो 25 प्लस 13 कितना होगा? 38. एंड 13 का स्क्वायर कितना आएगा? 169. राइट पार्ट में हमें कितने डिजिट्स चाहिए? सिर्फ दो डिजिट्स चाहिए. तो ये जो एक्स्ट्रा डिजिट है उसको क्या करेंगे, कैरी ओवर कर दो लेफ्ट पार्ट में. सो 38 प्लस 1 कितना हो गया? 39. और ये 69 एज इट इज. 3969 इज द स्क्वायर. इज इट क्लियर? हाई विष्णु, यस दिव्या, ग्रेट. चलो, सो आई एम श्योर ऑल ऑफ यू आर क्लियर विद दिस मेथड, राइट? नाउ लेट्स अंडरस्टैंड बेस 100 मेथड गाइस. जैसे हमने बेस 50 मेथड किया था, बेस 100 मेथड हम समझ लेते हैं. एंड यूजिंग दैट मेथड यू कैन फाइंड आउट स्क्वायर ऑफ दिस नंबर, यू नो, 76 to 125. बेस 50 से हम 26 to 75 तक के नंबर के स्क्वायर फाइंड कर सकते हैं. बेस 100 से हम 76 से लेके 125 नंबर के स्क्वायर फाइंड कर सकते हैं. Once again, let's understand it through an example. Suppose मुझे 104 का स्क्वायर फाइंड करना है. I want to find out square of this number 104. So once again, answer will be in two parts. This is your right part of the answer. This is the left part of the answer. याद रखना, right part में सिर्फ दो ही digits होने चाहिए. कितने digits होने चाहिए right part में? दो ही digits होने चाहिए. क्या करेंगे, नंबर को बेस से कंपेयर करेंगे. नाउ बेस इज 100, सो 104 इज 4 मोर देन 100. सो राइट पार्ट में लिखेंगे 4 का स्क्वायर. ये तो एज इट इज किया हमने, जैसा उधर करते थे पिछले मेथड में वैसा ही हमने किया. लेफ्ट पार्ट के लिए क्या करना है, नंबर जितना ज्यादा है उतना
नंबर में ही ऐड कर देना है, दैट्स इट। ना 25, ना 50, ना 100, नंबर में ही ऐड कर देना है। अगर कम है तो उतना नंबर से ही सब्ट्रैक्ट कर देना है। इज इट क्लियर एवरीवन? सो यहां पे लेफ्ट पार्ट क्या आएगा, 104 + 4, दैट इज 108। 4 का स्क्वायर कितना आएगा, 16। वंस अगेन देयर शुड बी एग्जैक्टली टू डिजिट रिजल्ट, सो दिस इज परफेक्ट। 10816 इज द आंसर। क्या ये सबको समझ में आया? अगर समझ में आ गया हो तो जल्दी से पहले लाइक बटन दबा दो एंड शो मी अ थम्स अप इन द चैट बॉक्स एज वेल। कम ऑन एवरीवन। विष्णु, संजय, प्रिया, दिव्या, प्रतीक्षा, मोहित, सिद्धार्थ, ऋतुजा, आयुष, शिवानी एंड सूर्या एंड ऑल अदर्स। नंदिनी करेक्ट, मोहित राइट, प्रिंस, हाउ अबाउट यू, मनीष, जितिन, ईशा, कम ऑन क्विकली रिस्पॉन्ड, कंफर्म करो। सिद्धार्थ, इट विल वर्क फॉर 126, इवन इट विल वर्क फॉर 135, बट जस्ट इमेजिन सिद्धार्थ व्हाट विल हैपन इफ आई यूज दिस मेथड फॉर 135। सो माय राइट पार्ट विल बी 35 स्क्वायर। नाउ डू आई रिमेंबर 35 का स्क्वायर? नो। फिर उसके लिए मैं वापस एक मेथड यूज करूंगा। हमने कौन से नंबर के स्क्वायर्स याद रखे हैं, 1 to 25, इसीलिए मैं उसको 125 तक यूज करूंगा। इज इट क्लियर सिद्धार्थ? राइट, चलो। सो गाइज लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल सो दैट थिंग्स शुड बिकम प्रिटी क्लियर। सपोज मुझे 93 का स्क्वायर फाइंड करना है, तो वंस अगेन 93 इज हाउ मेनी लेस देन 100, सो इट इज 7 less than 100, सो 7 का स्क्वायर लिख दो राइट पार्ट में। एंड लेफ्ट पार्ट क्या आएगा, सो लेफ्ट पार्ट विल बी 93 - 7, क्योंकि नंबर आपका 7 कम है तो 93 से 7 सब्ट्रैक्ट कर दो, दैट्स इट। सो व्हाट इज 93 - 7, इट इज 86 एंड 7 स्क्वायर इज 49, सो इट विल बी 8649। देयर इज नथिंग लाइक बेस 150 मेथड, देयर इज बेस 100, बेस 200 मेथड, दिस आर द मेथड्स अवेलेबल। इज इट क्लियर गाइस? ठीक है ना? या सो आंसर इज 8649। गाइस एक और एग्जांपल ले लेते हैं जल्दी से। चलो सपोज मुझे स्क्वायर फाइंड करना है 112 का। अब 112 में क्या होगा, लेट्स अंडरस्टैंड। सो दिस इज 12 more than 100, सो यहां पे 12 का स्क्वायर लिख दिया राइट पार्ट में। लेफ्ट पार्ट में क्या आएगा, 112 + 12, अब ये कितना आएगा 124, एंड ये कितना आएगा 12 का स्क्वायर 144। सो दिस 1 हैज टू बी कैरीड ओवर, सो ये 1 लेफ्ट पार्ट में ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा 12544, दिस विल बी द स्क्वायर। इज इट क्लियर? 12544 करेक्ट। देखो काफी आसान हो जाएगा, मतलब वंस यू हैव अंडरस्टूड, आपको बस ये ध्यान में रखना है कि राइट पार्ट में एग्जैक्टली 2 डिजिट्स होने चाहिए। अगर 2 से ज्यादा डिजिट आते हैं तो कैरी ओवर कर दो, 2 से कम डिजिट आया तो 0 इंसर्ट कर दो। जैसे यहां पे करते हैं 98 स्क्वायर, 98 में राइट पार्ट में आएगा 2 स्क्वायर, लेफ्ट पार्ट विल बी 98 - 2, सो दिस विल बी 96, और 2 स्क्वायर को हम क्या लिखेंगे, 04 लिखेंगे, सो 9604 विल बी द आंसर। इज इट क्लियर एवरीवन? यस, एक्सीलेंट एक्सीलेंट। चलो तो जल्दी से अभी एक छोटा सा एक्सरसाइज कर लेते हैं दोस्तों, एक छोटा सा एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है? बट बिफोर दैट डू नॉट फॉरगेट टू बी हियर एवरी डे एट 2 PM। रिमेंबर कंसिस्टेंसी इज मोर इंपॉर्टेंट, ठीक है? अगर आपने एक बार अटेंड करना शुरू किया तो आप इसको पूरा करो, ताकि वो आधा अधूरा नॉलेज ना मिले, पूरा 100% नॉलेज मिलना चाहिए, ठीक है? या अच्छा, बिफोर वी टेक अप द क्वेश्चंस फॉर प्रैक्टिस गाइस, एक आखिरी मेथड देख लेते हैं। लास्ट डिजिट जब 5 आता है, ऐसे नंबर का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, हाउ टू फाइंड आउट क्विकली स्क्वायर्स ऑफ नंबर्स लाइक 35, 45, 55, 65 एंड सो फोर्थ। अगर मुझे ऐसे नंबर के स्क्वायर फाइंड करने, ऑफ कोर्स यहां पे मैं बेस 50 या बेस 100 यूज कर सकता हूं, लेकिन देयर इज वन इजियर मेथड, इससे भी बेस 50 बेस 100 से भी आसान मेथड है। तो लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज दैट। तो गाइस जब भी नंबर में लास्ट डिजिट 5 आता है, ऐसे नंबर के स्क्वायर में लास्ट टू डिजिट्स हमेशा 25 आएंगे, लास्ट टू डिजिट्स हमेशा 25 आएगा। अब आपने 25 तो लिख दिया, अब आपको क्या करना है, ये 3 को नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करना है, तो 3 4 कितना होगा 12, सो दिस विल बी 1225।
this will be 1225. Is that clear? Same way, थोड़े और example ले लेते हैं. यहां पे 5 का square पहले 25 लिख दो और फिर आप क्या करोगे, ये 4 को next number से multiply करो तो 4 के बाद में 5 आता है. So 4 5 जा 20 25. नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई कर देना है, इतना याद रखो. जैसे यहां पे 75 का स्क्वायर है तो 5 का स्क्वायर 25 लिख दिया. 7 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 7 के बाद में क्या आता है दोस्तों, 8 आता है कि नहीं, तो 8 से मल्टीप्लाई करो. 7 8 जा 56, तो 5625. सेम वे यहां पे अभी देख लो, थोड़ा ध्यान से समझ लेना इसको. 5 का स्क्वायर 25 तो लिख दिया, अब 11 into 12 कर दोगे. नाउ व्हाट इज 11 into 12, 132. So this will be 13225. So this is how you can quickly find out squares. ठीक है, you can quickly find out squares of the numbers ending with digit 5. Yes. चलो, सो नाउ लेट्स टेक अप सम प्रैक्टिस क्वेश्चंस एवरीवन. या प्लीज टेल मी व्हाट विल बी स्क्वायर ऑफ 43. कम ऑन, टाइप करो चैट बॉक्स में. अ क्विक एक्सरसाइज. दिव्या प्लीज चेक योर इंटरनेट कनेक्शन एंड जस्ट टच योर स्क्रीन. मेक श्योर कि आपके स्क्रीन को जब आप टच करते हो तो लाइव के बाजू में जो डॉट है वो रेड कलर का है. शायद आपका डॉट ग्रीन कलर का हो गया होगा क्योंकि आप बहुत पहले के आंसर दे रहे हो. दिव्या आहूजा, आई एम टेलिंग यू, आप एक बार जरा चेक करो क्या आप लाइव हो, आप थोड़ा सा पीछे चल रहे हो. नहीं मनीष, 2009 नहीं आएगा. नंदनी, दैट इज आल्सो इनकरेक्ट. गाइस वेट अ मोमेंट, पहले इसका तो बता दो मुझे, अभी तक एक भी सही आंसर नहीं आया है. करेक्ट. सो भावना एंड रितिका आर टू टू गिव द फर्स्ट करेक्ट आंसर. 43 का स्क्वायर, गाइस 43 का स्क्वायर होगा 1849. क्यों, 25 माइनस 7 18 एंड 7 का स्क्वायर 49. तो अभी तो माइंड में होना चाहिए. विष्णु, दैट्स इनकरेक्ट. प्रतीक्षा, शिवानी, ऑल ऑफ यू प्लीज चेक योर आंसर्स, दे आर इनकरेक्ट. 50 से नंबर कम है तो 25 से सब्ट्रैक्ट करो, ठीक है, और जितना कम है उसका स्क्वायर करके लिखो. सो 1849, 58 का स्क्वायर. सो गाइस 58 का स्क्वायर कितना होगा, जल्दी से बताओ. चलो कम ऑन एवरीवन. यस इट इज करेक्ट. कितना ज्यादा है 50 से, 8 ज्यादा है, तो 25 प्लस 8 33 एंड 8 का स्क्वायर 64, 3364. राइट, आर यू ऑल क्लियर विद दिस एवरीवन? ऑसम. 109 का स्क्वायर, व्हाट विल बी 109 का स्क्वायर? Yes, it will be 11881. Yeah, it will be 11881. Okay, chalo. 38 ka square. What is 38 ka square? नलिनी, 1441 नहीं हो सकता, इट शुड बी करेक्ट 1444. यस मोहित, विष्णु, सिद्धार्थ, नंदिनी, नंदिनी आपने गलत लिखा है, 3844 नहीं होगा, इट विल बी 1444. इज इट क्लियर गाइस? 1444 होगा, है ना? Yes, chalo. So I'm sure all of you are well versed with this. Some more numbers, guys. Quickly tell me what is square of 86? What is the square of 86? Fast.
तो मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, 86 का स्क्वायर फाइंड करना है, तो यहाँ पे आ जाएगा 86 माइनस 14 एंड यहाँ पे आ जाएगा 14 का स्क्वायर। सो 14 का स्क्वायर होता है 196 एंड 1 कैरी ओवर, ये 72 होगा, तो इट विल बी 7396। क्या ये सबको क्लियर है 7396 कैसे आया? नो रितिका, वंस अगेन सिली मिस्टेक। आप ऐड कर रहे हो, आपको माइनस करना है क्योंकि आपका नंबर 100 से कम है, तो आपको माइनस करना है। सो आंसर विल बी 7396। राइट, ये सारे नंबर के स्क्वायर्स तो आई एम श्योर बहुत ही आसान है। ये हमने किया 1225, दिस विल बी 4225 एंड दिस विल बी 13225। यस, ये तो सबको क्लियर है ना? फाइन, चलो। सो नाउ गाइज, वी आर गोइंग टू लर्न सम मेथड्स फॉर मल्टीप्लीकेशन। ठीक है, लेट्स लुक एट सम मेथड्स फॉर मल्टीप्लीकेशन। ओके, या जस्ट अ सेकेंड। हाँ, so let me help you understand this methods. so guys, we were talking about methods for multiplication. तो उसमें सबसे पहले मैं सिखाने वाला हूं आपको एक method called crisscross method for multiplication. mainly we use this method for multiplication of two digit numbers. दो digit number का multiplication अगर आपको करना है आप ये method use करोगे। for three digits guys the method is again very complicated. so मैं आपको recommend करूंगा कि three digit numbers आते हैं तो approximation करो, round off कर दो, ठीक है। but अभी हम देखते हैं कि two digit number का multiplication कैसे करेंगे, right? so let me take a simple example. सबसे पहले मैं एक छोटा सा number ले लेता हूँ, suppose we want to multiply 32 with 53. we want to multiply these two numbers. तो इसमें आपको क्या करना है ध्यान से समझ लो। सबसे पहले आप ये 2 को 3 से मल्टीप्लाई करोगे, दिस इज फर्स्ट स्टेप। 2 3 जा कितना हुआ 6। ओके, फिर आप क्या करोगे, आप एक ऐसा डिजाइन बना दोगे, मतलब ये दो नंबर को मल्टीप्लाई करना है। 2 5 10 प्लस 3 3 9, 10 प्लस 9 कर दो कितना आएगा 19 आएगा। देखो फिर से एक बार, मैंने क्या किया 2 को 5 से मल्टीप्लाई किया, राइट, एंड ये 3 को ये 3 से मल्टीप्लाई किया, तो 2 5 10, 3 3 9, 10 प्लस 9 कितना आया 19। सो 19 का 9 आंसर में रख दो, 1 विल बी योर कैरी। क्या ये सेकंड स्टेप समझ में आया? दिस वाज योर सेकंड स्टेप, ठीक है। अभी मैं वापस थर्ड स्टेप आपको बताता हूँ। थर्ड स्टेप में क्या करना है, ये 3 को ये 5 से मल्टीप्लाई कर देना है। दोस्तों देखो, ये मैं आपको समझा रहा हूँ, आप एक नया मेथड सीख रहे हो इसलिए आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा इनिशियली, बट वंस यू स्टार्ट यूजिंग इट, अब इसके सिर्फ 15-20 क्वेश्चन सॉल्व करो एंड इट विल बिकम वेरी इजी। कोई भी चीज हम जब नहीं सीखते हैं तो इनिशियली हमें डिफिकल्ट लगती ही है, बट वंस वी स्टार्ट यूजिंग इट, इट इज फार इजियर देन योर रेगुलर मेथड। अब जो नॉर्मली करते थे ना, 32 into 53 अगर आपको करना है तो आप क्या करते थे, 3 को 2 से मल्टीप्लाई किया, 3 को 3 से मल्टीप्लाई किया, फिर प्लस लिखा, क्रॉस किया, 5 2 10, 0 ओवर हियर, 5 3 15, प्लस 1 16, फिर एडिशन किया। ये सब नहीं करना है आपको, ऐसे नहीं करना है, इट इज वेरी मच टाइम कंज्यूमिंग, इसमें आपका सीधा आंसर आएगा। तो फिर से एक बार, हमने सबसे पहले ये 3 को 2 से मल्टीप्लाई किया, 6 लिखा, फिर हमने ये 2 को 5 से मल्टीप्लाई किया और 3 को 3 से मल्टीप्लाई किया और उसका टोटल किया, तो 19 आया, 9 आंसर में रखा, 1 इज आवर कैरी। अब हमें 3 को 5 से मल्टीप्लाई करना है, 3 5 15, प्लस दिस 1 कैरी 16, सो आंसर विल बी 1696। क्या ये समझ में आया सबको? एवरीवन, हैव यू ऑल अंडरस्टूड दिस? शो मी अ थम्स अप अगर आपको समझ में आया हो। एक और एग्जाम्पल, हम 2-3 और एग्जाम्पल लेंगे, डोंट वरी, बट ये स्टेप्स आपको क्लियर होने चाहिए। चलो लेट्स टेक फ्यू मोर एग्जाम्पल्स, वंस अगेन कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। सपोज हमें मल्टीप्लाई करना है, ध्यान से सुनना, हमें मल्टीप्लाई करना है 41 को 72 से, ध्यान से सुनो, 41 को हमें 72 से मल्टीप्लाई करना है। तो पहले हम 1 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, दिस इज माई फर्स्ट स्टेप, सो 1 2 2 यहां पे लिख दिया,
फिर हम क्या करेंगे, वो डिजाइन बनाएंगे, ऊपर 1 को 7 से मल्टीप्लाई करो एंड 4 को 2 से मल्टीप्लाई करो और एडिशन करो. सो 7 वन जा 7, 4 टू जा 8, 7 प्लस 8 15, 5 यहां पे लिख दो, 1 आपकी कैरी हो गई. ये आपका सेकंड स्टेप हो गया, दिस 1 इज योर कैरी. अब आप क्या करोगे थर्ड स्टेप में, फिर से देखो, थर्ड स्टेप में आप 4 को 7 से मल्टीप्लाई करोगे, तो 4 7 जा कितना आएगा 28 प्लस 1 29. सो यहां पे 29 लिख दो, 2952. यस, इज इट क्लियर दोस्तों? तीन स्टेप में आंसर आएगा, बट ये सारे स्टेप आप माइंड में करके भी कर सकते हो. सो आप सीधा यहां पे आंसर लिख सकते हो, यू कैन स्ट्रेट अवे राइट द आंसर. दैट्स द बेनिफिट ऑफ दिस मेथड. अगर आपको कन्वीनियंट है आप यूज करो, अगर आपको लगता है कि नहीं ये नहीं पल्ले पड़ रहा है, कीप यूजिंग द ओल्ड मेथड. कोई ऐसा जबरदस्ती नहीं है, इफ यू आर कन्वीनियंट ओनली देन यू कैन यूज इट. ठीक है, चलो अगर आप सबको ये समझ में आया तो क्या आप मुझे बताओगे ये कितना आएगा, 38 इंटू 54 कितना आएगा? कम ऑन क्विकली टेल मी द आंसर. 38 इंटू 54, एवरीवन कितना आएगा 38 इंटू 54? टू जीरो फाइव टू. चलो जल्दी से हम करते हैं इसको. 8 4 32, 2 ओवर हियर, 3 इज माई कैरी. 8 5 40 प्लस 3 4 12, 52 प्लस 3 55, तो 5 ओवर हियर, 5 इज माई कैरी. 3 5 15 प्लस 5 20, 2052 विल बी द आंसर. करेक्ट, राइट? तो इसको आप एक दो बार और देखना, आप चाहो तो ये वीडियो को वापस देख सकते हो एंड आई एम श्योर यू विल अंडरस्टैंड दैट. ये क्लियर है? चलो अभी हम एक और मेथड देखते हैं. गाइस अभी मैं जो सिखाने जाने वाला हूं वो आप सबको बहुत अच्छा लगेगा. दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग मेथड. ठीक है, वंस अगेन इट्स अ मेथड ऑफ मल्टीप्लीकेशन दैट आई एम डिस्कसिंग एंड दिस मेथड इज कॉल्ड बेस 100 मेथड फॉर मल्टीप्लीकेशन. बेस 100 मेथड फॉर मल्टीप्लीकेशन. आगे हमने बेस 100 मेथड किसके लिए देखा था? स्क्वायर्स के लिए देखा था. अभी हम बेस 100 मेथड किसके लिए देख रहे हैं? मल्टीप्लीकेशन के लिए देख रहे हैं. गाइस इससे आप नॉर्मली 80 से लेके 120 के बीच का नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन करोगे नॉर्मली. मतलब आप 121 का भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है. बट दिस मेथड विल बी वेरी हेल्पफुल इन द परसेंटेज प्रॉफिट लॉस SICI क्वेश्चन, जहां पे आपके नंबर्स जो है 80 से 120 के रेंज में आते हैं. लेट मी शो यू हाउ टू यूज दिस मेथड. एक एग्जाम्पल ले लेते हैं और बहुत ही सिंपल सा मेथड है, ध्यान से सुनना. सपोज आपको 104 को 107 से मल्टीप्लाई करना है. वंस अगेन वैदिक मैथ्स है तो आंसर आपके पार्ट्स में आएंगे. ठीक है, दिस इज योर राइट पार्ट ऑफ द आंसर, दिस इज द लेफ्ट पार्ट ऑफ द आंसर. अब आपको क्या करना है, ये हर एक नंबर को बेस से कंपेयर करना है. सो 104 100 से कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है, सो आई विल राइट प्लस 4 ओवर हियर. 107 कितना ज्यादा है? 7 ज्यादा है, तो प्लस 7 यहां पे लिखो. इतना समझ में आया सबको? मैंने क्या किया, दोनों नंबर को बेस से कंपेयर किया और जितना ज्यादा है उतना प्लस करके लिखा, अगर कम होता तो उतना माइनस करके लिखते, राइट? ओके, चलो. तो यहां पे अभी हमें ये पता चल गया, अभी राइट पार्ट के लिए क्या करना है, आपको ये दोनों सरप्लस को मल्टीप्लाई कर देना है. ये 4 को 7 से मल्टीप्लाई करना है, तो 4 7 से कितना आएगा 28. वंस अगेन राइट पार्ट में एग्जैक्टली 2 डिजिट रिजल्ट ही होने चाहिए, 2 से ज्यादा डिजिट नहीं होने चाहिए, ध्यान रखना. तो ये 28 लिख दिया. ओके, अभी आपको क्या करना है लेफ्ट पार्ट के लिए. फॉर द लेफ्ट पार्ट, पहले नंबर में दूसरे नंबर के सरप्लस को ऐड कर देना है. तो 104 में 7 ऐड करो, कितना आएगा? 111 आएगा. दिस इज योर आंसर, द आंसर इज 11128. खत्म. Yes, Prince, I'll explain once again. Don't worry, I'll explain. We'll take few more examples.
एक बार फिर से एक और एग्जांपल ले लेते हैं। चलो लेट्स टेक वन मोर एग्जांपल एवरीवन। सपोज मुझे मल्टीप्लाई करना है, ध्यान से सुनना, सपोज मुझे मल्टीप्लाई करना है 92 को 96 से, तो यहां पे मेरे नंबर कितने कम है। सो सिद्धांत इज सेइंग सर ऑल दिस वीडियोस अवेलेबल ऑन यूट्यूब रिगार्डिंग कैट एग्जाम आर इनफ फॉर क्वांट एंड डीएलआर। सिद्धांत व्हाट डज इट मीन बाय इनफ, व्हाट डज इट मीन बाय इनफ। कैट एक ऐसा एग्जाम है कि आप जिसमें जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी कम है, इफ यू आर टारगेटिंग 99+ परसेंटाइल। सो आपके कॉन्सेप्ट्स तो कवर हो जाएंगे यू नो, बट वही है कि आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चन यहां पे थोड़े मिलेंगे, बाकी के मेरे प्लस क्लास में मिलेंगे, राइट right? चलो लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल गाइज। तो फिर से यहां पे नंबर को कंपेयर करते हैं। ये सिद्धार्थ, ये तो मैं कह सकता हूं कि कोचिंग से तो ज्यादा ही कवर होगा, कोचिंग में वो जो कराते हैं उससे तो ज्यादा ही कवर होगा, ठीक है। और साथ में अगर आपने प्लस सब्सक्रिप्शन लिया है तो डेफिनेटली आपका काफी अच्छा प्रिपरेशन होगा, यू नो, सो यू कैन डेफिनेटली थिंक अबाउट दैट। हाँ मैं बताता हूं आपको, ध्यान से सुनो अभी, इसको पहले ये मेथड समझ लो। 92 सौ से कितना कम है, 8 कम है, राइट। एंड 96 कितना कम है, 4 कम है, तो -4 लिख दिया यहां पे। अब हम राइट पार्ट के लिए क्या करेंगे, ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे गाइस। -8 × -4 कितना होता है, कहने से +32, तो +32 लिख दिया, फिर से दो डिजिट रिजल्ट तो आ ही गया। अब लेफ्ट पार्ट के लिए क्या करना है वो समझो, लेफ्ट पार्ट के लिए क्या करना है, पहले नंबर में ये ऐड करना है, तो मतलब 92 में -4 ऐड करना, मतलब 92 से 4 सबट्रैक्ट करना, कितना आएगा 88 आएगा कि नहीं। सो आंसर इज 8832, द आंसर इज 8832, इज इट क्लियर एवरीवन। कम ऑन जल्दी से लाइक बटन दबाओ अगर आपने अब तक नहीं दबाया है तो, एंड डू नॉट फॉरगेट टू शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स ऑल्सो, ठीक है एवरीवन, कम ऑन। एक्सीलेंट संजय, ठीक है। तो गाइज इसके एक दो और एग्जांपल ले लेते हैं, अभी थोड़े से बड़े वाले एग्जांपल ले लेते हैं। अच्छा विष्णु इज सेइंग व्हाट इफ वी वांट टू मल्टीप्लाई 95 विद 105, करेक्ट। 95 को 105 से मल्टीप्लाई करना है। वैसे विष्णु 95 × 105 इज नथिंग बट a² - b² से जल्दी नहीं हो जाएगा, देखो 100 - 5 100 + 5 तो बहुत ही आसान हो गया। बट यस, अगर आपको कुछ ऐसा नंबर चाहिए जिसको मल्टीप्लाई करना है, राइट, तो मैं आपको बताता हूं। लेट्स टेक फ्यू मोर एग्जांपल, राइट, लेट्स मल्टीप्लाई 104 विथ 96। गाइस अब यहां पे क्या होगा, अगेन यहां पे a² - b² हो जाएगा, बट ठीक है मैं फिर भी बता देता हूं। +4 - -4, ध्यान से सुनना, अब ये कितना आएगा, +4 × -4 कितना आएगा, -16, ये -16 आ गया, माइनस आ गया मतलब उसको सीधा नहीं चिपका सकते, ध्यान में रखना, ठीक है। अब लेफ्ट पार्ट क्या आएगा, 104 - 4 कितना आया, 104 - 4 100 आ गया। सो गाइस दिस इज लाइक 100 - 16, सो ये आएगा 9984, दिस विल बी योर आंसर। ये 16 को सब्ट्रैक्ट करना होगा, राइट right? देखो अगर ऐसा आता आपका 100 and say 64, तो आप 100 + 64 करते तो सीधा 10064 आ जाता है, तो मैं एज इट इज आंसर लिख देता हूं। लेकिन जब माइनस का साइन होता है तो आपको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, दिस विल बी दी एडिशनल स्टेप, ये एक एडिशनल स्टेप हो जाएगा, इज इट क्लियर, बस इतना एडिशनल आएगा, बाकी मेथड हिट है दोस्तों, एंड हर एक क्वेश्चन में फिट है ये, ध्यान रखना बहुत अच्छे से यूज कर सकते हो आप इसको, यू नो, जैसे मैं आपको बता दूं कैसे क्वेश्चन में इसकी जरूरत पड़ेगी आगे जब हम परसेंटेज प्रॉफिट लॉस SICI वगैरह करेंगे। अ पर्सन इन्वेस्टेड 2000 rupees इन अ बैंक वेर इन द फर्स्ट ईयर ही गॉट 4% रेट ऑफ इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट पे है, एंड इन द सेकेंड ईयर ही गॉट 7% रेट ऑफ इंटरेस्ट, मतलब आपको इसको 2000 को 1.04 एंड 1.07 से मल्टीप्लाई करना है।
तो आप सीधा ये 4 104 107 को मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आएगा, 7 4 28 एंड ये आ जाएगा 111। सो 111 28 मतलब ये आ जाएगा 1.1128, ये रिजल्ट आ जाएगा 1.1128 इनटू 2000 करना है अभी आपको, तो आप ऐसे भी सोच सकते हो राइट। हाँ सिद्धार्थ को काफी अच्छी फीलिंग आ रही है, गुड सिद्धार्थ, that's what we want to have always this kind of positive feeling right। मजा आएगा, maths is very interesting, so are you all clear with this crisscross method and Bayes 100 method guys, come on quickly show me a thumbs up everyone। चलो तो हम अभी बात करते हैं ये square root and cube roots की, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको square root सिखा देता हूं। हाँ सो या वाई आर वी सब्ट्रैक्टिंग 16 फ्रॉम 10,000, ओके दिया यू नो दैट यू जस्ट गिव अ थॉट, आपको समझ में आ जाएगा। आप थोड़ा सा सोचो, इट्स अ वेरी सिंपल थिंग। जैसे अगर आप ऐसे लिखते हो 9 2 n माइनस 1 6, आपने एक मल्टीप्लिकेशन किया उसमें ऐसा आया 9 2 माइनस 1 6, सो दिस इज लाइक 9200 माइनस 16, तो ये आ जाएगा 9184। समझ में आ रहा है, दिस आर हंड्रेड्स डिजिट, तो हंड्रेड डिजिट में पीछे क्या लगता है, डबल जीरो लगता है कि नहीं, राइट ओके। चलो दोस्तों काफी बार आपको यू नो स्क्वायर रूट फाइंड करना आता है वो भी काफी एक्यूरेटली, और सपोज आपके पास कैलकुलेटर नहीं है तो हाउ विल यू फाइंड आउट स्क्वायर रूट्स एक्यूरेटली। एक तो आपने स्कूल में लॉन्ग डिविजन मेथड सीखा था, बट वो सही में बहुत लंबा है। हम उससे भी एक आसान मेथड सीखेंगे कि विदाउट एनी कैलकुलेटर, विदाउट एनी लॉन्ग डिवीजन, हाउ कैन वी फाइंड आउट मोस्ट एक्यूरेट स्क्वायर रूट। तो वही चीज मैं आपको सिखाता हूं। जैसे आपको पता है कि 81 का स्क्वायर रूट 9 है, 100 का स्क्वायर रूट 10 होगा, व्हाट इज द स्क्वायर रूट ऑफ 87? हम लोग नॉर्मली उसको अप्रोक्सीमेटली लिख देते हैं 9.4 या 9.5 ऐसा कुछ होगा, ठीक है। अभी मैं आपको एग्जैक्ट मेथड सिखाता हूं, ठीक है ना, तो ध्यान से समझना इस मेथड को। यस चलो तो देखो 87 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है आपको, तो आप क्या करोगे, 87 के पास में परफेक्ट स्क्वायर नंबर कौन सा आता है, 81 ही आएगा। 87 से छोटा परफेक्ट स्क्वायर नंबर कौन सा है, 81। सो 81 का स्क्वायर रूट ले लो कितना आएगा, 9 आएगा। ये 9 आ गया, ये समझ में आया। अब ये 87 और 81 में डिफरेंस कितना है, व्हाट इज दिस डिफरेंस, कैन से द डिफरेंस इज ऑफ 6, तो यहां पे 6 लिख दो। ये डिफरेंस कितना है, 6 है ना, तो मैं क्या करूंगा, ये जितना डिफरेंस है उतना यहां पे लिख दूंगा, डिवाइड बाय इसका डबल कर दो 18, मतलब दिस इज 9 एंड 6 डिवाइड बाय 18, व्हाट इज 6 डिवाइड बाय 18, कैन आई से 6 डिवाइड बाय 18 इज 0.33, सो दिस विल बी 9.33। आप चाहो तो कैलकुलेटर में करके देखो रूट ऑफ 87 करके देखो 9.33 आ रहा है या नहीं आ रहा है, चेक करो दोस्तों। क्या आपको समझ में आया, पहले सबको समझ में आया, शो मी अ थम्स अप। अगर नहीं समझ में आया तो लिखो एक्सप्लेन अगेन। कम ऑन गाइज, आई एम वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्स। ओके नहीं, व्हाट अबाउट अदर्स। राइट फिर से एक बार, चलो एक और एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज मुझे 70 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है, तो 70 से छोटा परफेक्ट स्क्वायर नंबर कौन सा आएगा, 64 का स्क्वायर रूट कितना होगा, 8। अब इन दोनों में डिफरेंस कितना है, कहने से अगेन इन दोनों में डिफरेंस 6 है, तो यहां पे 6 लिख दिया और यहां पे 8 का डबल करके लिख दिया, तो ये कितना आएगा, 16। नाउ व्हाट इज 6 डिवाइड बाय 16, कैन आई से 6 डिवाइड बाई 16 इज नथिंग बट 3 डिवाइड बाई 8 विच इज 0.375, और आई कैन से 0.38, तो दिस विल बी इक्वल टू 8.38। आप चेक कैलकुलेटर में चेक करके देखो,
इंटू टू ये मेथड है, इंटू टू करना ये मेथड है ईशा, यू नीड टू रिमेंबर दैट मेथड। ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं गाइस, लेट्स टेक वन मोर एग्जांपल। ठीक है, तो एकदम 100% क्लियर हो जाएगा। सपोज मुझे अंडर रूट ऑफ 135 फाइंड करना है, या तो इससे छोटा परफेक्ट स्क्वायर नंबर कौन सा आएगा, कैन आई से 121, उसका स्क्वायर रूट क्या होगा, 11 होगा। अब ये 135 एंड 121 में डिफरेंस कितना है, कैन आई से द डिफरेंस इज ऑफ 14, तो यहां पे पहले 14 लिख दो, डिवाइड बाय 11 का डबल 22, राइट right? तो कैन आई से दिस इज अप्रोक्सीमेटली 2/3, सो दिस विल बी इक्वल टू अप्रोक्सीमेटली 11.66, ऐसा कुछ आएगा आपका। 14/21 इज 0.66, तो 14/22 भी उतना ही रहेगा अप्रोक्सीमेटली, सो इट शुड बी 11.66। आप चाहो तो कैलकुलेटर में चेक करो दोस्तों, प्लीज चेक इन कैलकुलेटर, करेक्ट। सो ये सारे शॉर्टकट्स है ना, आपको एग्जाम में आगे बहुत काम में आने वाले हैं दोस्तों, बहुत काम में आएंगे, राइट right? अच्छा मैं आपको एक चीज बता देता हूं, सो टुमारो आई एम गोइंग टू टीच यू समथिंग कॉल्ड डिजिटल सम, राइट, डिजिटल सम एंड एप्लीकेशन। आप में से कुछ लोगों ने मेरे प्लस क्लास में सीखा होगा वो, बट मैं यहां पे भी बेसिक्स ऑफ मैथ्स, वैदिक मैथ्स में भी डिजिटल सम और उसका एप्लीकेशन कल बताऊंगा। तो सब लोग कल का सेशन अटेंड करोगे, इट्स गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी यूजफुल, ठीक है ना, सब लोग, तो आप सब लोग अटेंड करोगे कल 2 बजे। या यस, यू नीड टू टेक नियर मोस्ट परफेक्ट स्क्वायर, लोअर परफेक्ट स्क्वायर, ओके। हाँ चलो, सो गाइज ये क्लियर हो गया। सो नाउ लेट्स लुक एट हाउ टू फाइंड आउट क्यूब रूट्स ऑफ परफेक्ट क्यूब नंबर। नहीं सिद्धार्थ, क्यूब रूट का ऐसा मेथड नहीं है, इट इज ओनली फॉर स्क्वायर रूट ऑफ एनी नंबर, लेकिन क्यूब रूट मैं सिर्फ परफेक्ट क्यूब नंबर का निकाल सकता हूं। क्यूब रूट के लिए जो मैं मेथड सिखा रहा हूं, इट इज ओनली फॉर परफेक्ट क्यूब नंबर, जिसका क्यूब है, मैं से रेंडमली कोई भी नंबर 130 का क्यूब रूट निकालो, फिर वो तो मुझे लॉन्ग डिवीजन से ही करना पड़ेगा, ठीक है, बट अप्रोक्सीमेटली नहीं करना है उसको, ठीक है। बट अगर परफेक्ट क्यूब नंबर है, आपको पता है कि ये कोई नंबर का क्यूब है, तो आप बता सकते हो कैसे। अच्छा, तो इसके लिए हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने हैं, व्हाट आर द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स गाइस, याद रखो, कोई भी नंबर का लास्ट डिजिट, कोई भी नंबर में लास्ट डिजिट, ठीक है, अगर 0, 1, 4, 5, 6 एंड 9 आता है, राइट, तो उसके क्यूब में लास्ट डिजिट वही रहेगा, 0, 1 क्यूब में भी लास्ट डिजिट 0, 1, 4, 5, 6, 9 ही रहेगा। क्या आप ये अग्री करते हो, कोई भी नंबर ले लो जिसमें लास्ट में अगर 4 आ रहा है तो उसके क्यूब में लास्ट में 4 ही आएगा, 6 आ रहा है तो उसके क्यूब में लास्ट में 6 ही आएगा, ओके या वेनु। सो वी मोस्टली यूज इंग्लिश, अ बिट ऑफ हिंदी इज व्हाट वी ऐड, अदरवाइज मोस्टली वी यूज हिंदी, ओके, बट अदरवाइज यू कैन लेट मी नो इन केस इफ यू डू नॉट गेट समथिंग। So guys, if you take any number which ends with 0, 1, 4, 5, 6, 9, the cube of that number will always end with the same last digit. Yeah, do you all agree with this, everyone? Show me a thumbs up, come on. And if you check, if the number end with 2, look at this thing, last digit. Yeah, if the last digit of the number is 2, the cube will have last digit as 8, and if the number ends with 8, the cube will have last digit 2. Same way, if the number ends with 3, last digit will be 7, and if the number ends with 7, last digit will be 3. Nice pairs are being formed. Can you see this? These are the pairs. So for example, take a number 12. What is 12 cube? 1728. It ends with 8. You take number 8, what is 8 cube? 512, it ends with 2.
Similarly, you take number ending with 3, last digit will be 7, and number ending with 7, last digit will be 3. Guys, can you remember this part? This last digit concept, can you remember, everyone? Yes. Okay. Guys, have you all understood this? Come on, quickly. Yes, okay. So this is awesome. Right. Now let's understand how to find out cube root of these numbers. Guys, so you know what you'll do is, first of all, check for the last digit. First of all, check for the last digit. What is last digit? 7. So can I say the cube root, this number should have last digit as 3, because only 3 cube ends with 7. So if the number has last digit 7, the cube root will have last digit 3. Do you all agree with this? So I have written 3 over here, right? Now since we are talking about cube root, eliminate 3 digits. Eliminate 3 digits and identify the number which is a perfect cube smaller than this one. So which number has the cube smaller than 571? Can I say 8 cube is 512? 8 cube is 512, and which is just smaller than 571. So that's why you'll write 8, and that's why you can say 8 cube is nothing but 571787. Have you all understood this, everyone? But for this thing, of course, as I mentioned, you will have to remember cubes are the number from 1 to 15. You will have to remember this, which I asked you to do yesterday. मैंने आपको कल बताया था ना, आप 1 से 15 नंबर के क्यूब्स याद रखना, तभी आप ये कर सकते हो. चलो, let's take one more example. Let's take one more example. What is the last digit over here? 2. So can I say the cube root will have last digit as 8, because 8 cube ends with 2. That's for sure. Now eliminate 3 digits and check for this remaining number 1259. Which number has cube which is closer to 1259 and less than that? Can I say 11 cube is 1331? Right? So 11 cube would not work. 10 cube will be 1000. And this is just smaller than that. So this has to be 108. This has to be 10. So cube root will be 108. No, Siddharth, it should be 108. Because 10 cube is 1000, na? Everyone, have you understood this? Can you do it by your own now? क्या सबको समझ में आ रहा है ये? पक्का? चलो, let me ask you certain questions. Let's see how many of you are able to solve it. Come on guys, let me just test your understanding. ठीक है? So I'll write certain numbers over here, and you will tell me the cube roots of those numbers. Yeah, you will tell me cube root of those numbers. Just a second. So the first number is 830584. Tell me what is the cube root of this number, everyone. What is the cube root of this number? Nalini is saying 94. Excellent guys, it is 94 precisely. Kyun 4 hai? So last digit has to be 4. Fir 3 digit cancel karo, 3 digit cancel karo. Ab ye iske pass mein perfect cube kaun se number ka aa raha hai? So 9 cube is 729, which is just less than 830. That's why we'll put 9 over here. Correct?
चलो लेट मी गिव यू वन मोर क्वेश्चन गाइज, वन मोर क्वेश्चन एवरीवन. द नंबर इज 300763. 94 होगा वेनु, 92 नहीं होगा, 94 होगा. टेल मी द क्यूब रूट ऑफ दिस नंबर गाइज, कम ऑन. क्या आएगा? वेरी सिंपल, आई एम श्योर ऑल ऑफ यू कैन डू इट फास्ट. ओके, नलिन एंड सिद्धार्थ आर वेरी फास्ट, बट व्हाट अबाउट अदर्स? कम ऑन गाइस, सबको समझ में आना चाहिए. एक्सीलेंट, इट इज 67. मैं एक बार फिर से बता देता हूं, ये मेथड तभी यूज कर सकते हो जब आपको पता है कि ये एक परफेक्ट क्यूब नंबर है, राइट? मतलब अगर मैंने यहां पे सपोज 6 की जगह पे 5 ही कर दिया, अब आप चेक नहीं करने वाले हो कि ये परफेक्ट क्यूब नंबर है कि नहीं, आप तो यही तरीके से लिखोगे, राइट? सो इट हैज टू बी अ परफेक्ट क्यूब नंबर. तो 3 अगर लास्ट में आ रहा है तो कहने से लास्ट डिजिट शुड बी 7, 7 के क्यूब में लास्ट डिजिट 3 आता है, राइट? फिर ये 3 डिजिट हटा दो, 300 है तो 216, 6 का क्यूब तो 67. या सो गाइज, दिस इज वॉट वी हैड टू डिस्कस as far as today's session is concerned. Once again, you can keep learning with. Let's go ahead and just to quickly give you an idea that what all topics are we going to cover as part of this 2 p.m. Basics of Math series. So here is the complete list of topics that I'm going to cover. And trust me, all those who are worried about mathematics, guys, attend this 2 p.m. sessions and you will definitely see much improvement in your understanding and overall in your confidence as far as quantitative ability is concerned. So please make a point to attend the sessions every day at 2 p.m. from Monday to Saturday. Sunday, aap aaram se so sakte ho afternoon mein. Main bhi wahi karta hoon. Theek hai? But Monday to Saturday, yes, be here, everyone. Hi, Khushi. Good afternoon. So guys, after learning the concept of digital sum, you can actually tackle this kind of questions very easily. You know, questions like, for example, find the remainder when 137 raised to 135 is divided by 9. So this kind of questions can be tackled very easily, right? So especially if you have attended my remainder session, so that is where I'll be using this concept. In case if you are yet to attend that, don't worry, I'm going to conduct the sessions in the coming days. But yes, we can apply the concept of digital sum in even complicated problem like this. Okay, so let's understand the concept of digital sum and let's go ahead. So as I have shown, I mean, it is used in even in geometry, even in algebra, in numbers and everywhere else. Hi Shivani, great. Chalo, let's get going guys. So we are going to understand the concept of digital sum first. We'll understand certain shortcuts related to quickly finding digital sum of the given expression, and then we'll look at its application for addition, multiplication, percentage, square and square root, volume, DI calculations and all. So everywhere you can use this particular concept. Okay guys, this is my complete schedule. In case if you are coming across my sessions for the first time, like Rohit mentioned, he's new to my sessions, right? So this is the complete plan, my schedule for the entire week. Every day I conduct sessions on YouTube in the afternoon as well as in the evening. In the afternoon I teach quant basics and in the evening I teach DI for CAT and CMAT. Then I also conduct sessions on Unacademy learning app. These are free special sessions and they'll be conducted every day at 8 p.m. Okay, so do attend this, and you can also go for my plus batches so that you can get more practice and you can get my personal guidance. That's the main thing why students go for the plus course, right? Sessions to aap yahan pe bhi attend kar rahe ho, definitely plus mein aapko thodi zyada practice milegi, but uske saath mein aapko guidance milega. CAT is a long preparation, so you will require some mentoring throughout the preparation. Okay, so CAT for MBA is another channel of Unacademy, right? So over there also we conduct the sessions, right? But I conduct sessions only over here on Unacademy CAT nowadays. Okay, so this is my code guys, SHA10. Use this code when you go for plus subscription. In case if you haven't downloaded Unacademy learning app, to aap jaldi se usko download karo aur usko unlock karne ke liye bhi aap ye code use kar sakte ho, SHA10.
ठीक है दोस्तों, चलो सो लेट्स गो अहेड एंड जस्ट टू क्विकली टेल यू सम न्यू प्लस बैचेस आर कमिंग अप. फॉर एग्जांपल दिस बैच हैज जस्ट स्टार्टेड, अनदर बैच इज स्टार्टिंग फ्रॉम टुडे एंड फ्रॉम 1st Feb ऑल्सो न्यू बैच इज स्टार्टिंग. इनफैक्ट माई ओन न्यू बैच इज स्टार्टिंग फ्रॉम 4th Feb. तो आप कोई भी बैच प्लस बैच ज्वाइन कर सकते हो, यूज दिस कोड char10. आप मेरा कोड यूज करके सारे बैचेस अटेंड कर सकते हो. ऐसा नहीं है कि आप एक पर्टिकुलर यू नो फैकल्टी का ही बैच अटेंड करो. देर आर 50 फैकल्टीज हु आर कंडक्टिंग डिफरेंट बैचेस. आप किसी को भी फॉलो कर सकते हो, कोड एक ही रहेगा char10. ठीक है. एंड इनकेस इफ यू हैव जस्ट अपियर्ड फॉर कैट 2020 एंड नाउ इफ यू आर वंडरिंग अबाउट GDPI एंड CMAT प्रिपरेशन, तो CMAT के रिविजन वर्कशॉप बैच शुरू हो रहे हैं. दिस द लास्ट बैच फॉर CMAT प्रिपरेशन. इनफैक्ट अचीवर्स बैच शुरू हो रहा है GDPI वैट का. तो अगर आपका 90+ percentile है या फिर आपका percentile कुछ भी हो लेकिन आपके पास IIMs की कॉल है, तो डेफिनेटली आप इसके लिए भी जा सकते हो. सो गो फॉर 1 month प्लस सब्सक्रिप्शन दैट वुड कॉस्ट यू हार्डली 3,150 rupees आफ्टर अप्लाइंग माई कोड. तो 3,000 rupees में आपको ये सारा अटेंड करने को मिलेगा. ठीक है ना. सो यू कैन डेफिनेटली गो फॉर 1 month सब्सक्रिप्शन ऑल्सो इफ यू आर प्रिपेयरिंग ओनली फॉर CMAT दिस ईयर. बट अगर आप कैट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, कैट 2021 या 22 के लिए, गाइज गो फॉर 24 months प्लान. अगेन इट्स नॉट दैट कॉस्टली, राइट? इट्स वर्थ एक्सप्लोरिंग. Yes, hi Ayush, hi Priya. It's okay, we are about to start. So it will be great if you all can join at 2 PM. Okay. Guys, एक और चीज मैं बता देता हूँ कि ये char10 कोड आप Unacademy प्लेटफॉर्म पे कोई भी कोर्स है उसके लिए यूज कर सकते हो. जैसे अगर आपका कोई यंगर सिबलिंग है, इफ ही और शी इज प्रिपेयरिंग फॉर IIT JEE और समवन इज प्रिपेयरिंग फॉर बैंक एग्जाम, तो ये सारे कोर्सेस Unacademy प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है. आप ये डिस्काउंट कोड यूज कर सकते हो. ठीक है, चलो. सो लेट्स गो अहेड एंड लेट्स अंडरस्टैंड हाउ टू यूज दिस कॉन्सेप्ट ऑफ डिजिटल सम. गाइज देयर आर टू थिंग्स, लेट्स क्विकली अंडरस्टैंड दिस. फर्स्ट इज सम ऑफ डिजिट्स एंड द सेकंड वन इज डिजिटल सम. दिस टू आर डिफरेंट. डिजिटल सम, सो फॉर एग्जांपल इफ आई टेक अ नंबर 343, राइट, वॉट विल बी द सम ऑफ द डिजिट्स फॉर दिस नंबर? सो इट विल बी 3 + 4 + 3, सो दैट विल कम आउट टू बी 10. दिस इज कॉल्ड सम ऑफ डिजिट्स. नाउ व्हाट इज डिजिटल सम ऑफ दिस? तो डिजिटल सम में आप क्या करोगे, सिंगल डिजिट रिजल्ट ऑप्टेन करोगे. तब तक डिजिट को ऐड करते जाओगे जब तक सिंगल डिजिट रिजल्ट ना आए. सो 3 + 4 + 3 हमें क्या लेगा, मिलेगा 10 मिलेगा. तो हम 10 में भी 1 + 0 करेंगे. 1 + 0 कितना आ गया, 1. सो दिस 1 इज कॉल्ड डिजिटल सम. Are you all clear? Hi Charita and everyone else. Hi Shivam, Shivani. Yes, क्या ये सबको समझ में आ रहा है? Digital sum and sum of digits में difference क्या है? ठीक है, जब भी आप exams के लिए appear करोगे तो ये दोनों phrases use होते हैं. Sum of digits मतलब simple summation करके छोड़ देना है. Sum of digits can be 10, 15, 17, it can be anything. But digital sum will always be a value from 0 to, from 1 to 9. डिजिटल सम हमेशा 1 to 9 ही आएगा, याद रखना. अभी क्लियर एवरीवन? यस. ये क्या हो गया, हाँ है ना. चलो तो गाइज इसका डिजिटल सम क्या आएगा बताओगे मुझे? व्हाट इज द डिजिटल सम ऑफ दिस नंबर? डिजिटल सम बताओ मुझे, ये पूरे समेशन का डिजिटल सम क्या आएगा? जल्दी से एवरीवन टाइप इट इन द चैट बॉक्स. डिजिटल सम मैंने पूछा है, ठीक है ना. तो आप क्या करोगे, पहले इसके डिजिट का समेशन करोगे. तो ये समेशन क्या आएगा, 2 + 3 5 + 4 9 + 5 14 + 4 18. ये 18 आ गए, 18 में भी 1 + 8 करोगे तो कितना आएगा, 9. सो दिस इज द डिजिटल सम ऑफ दिस नंबर. सेम वे इसका डिजिटल सम क्या आएगा, 6 + 3 9 + 7 16 18 + 9 27. तो इसका डिजिटल सम आ गया 27. सम ऑफ द डिजिट्स आया 27, उसमें 2 + 7 करो तो क्या आएगा, 9 आएगा वापस. अब ये दोनों को ऐड करो. सो 9 + 9 कितना होगा, 18. 18 में 1 + 8 करो कितना आया, 9. सो फाइनल डिजिटल सम विल बी 9. क्या आप सब लोग अग्री करते हो इसके साथ में? शो मी अ थम्स अप अगर ये सबको समझ में आया. मैंने क्या किया, पहले डिजिट्स को ऐड किया. पहले नंबर के डिजिट का एडिशन 18 आया, तो 18 में 1 + 8 किया, 9 मिला. फिर दूसरे नंबर जो था 63,729, उसमें डिजिट का एडिशन किया तो मुझे 27 मिला. तो उसमें मैंने वापस 2 + 7 किया, तो 2 + 7 वापस 9 आ गया. अब मुझे तो ये दोनों का एडिशन करना था ना, तो 9 + 9 मैंने कर दिया, कितना आएगा,
18 आया, 18 में 1 प्लस 8 किया कितना आ गया, 9 आ गया, करेक्ट। तो गाइज इस तरीके से आप डिजिटल सम, ये जो आ गया ये डिजिटल सम है। ओके सो ओशिन हैज वन क्वेरी, बिफोर आई शो यू द शॉर्टकट, गाइज हम ऐसे नहीं करेंगे, देयर इज अ शॉर्टकट टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम, देयर इज अ शॉर्टकट टू फाइंड आउट डिजिटल सम। तो मैं वो शॉर्टकट आपको बताऊं, उसके पहले लेट मी एड्रेस क्वेरी ऑफ ओशिन। सो ओशिन इज सेइंग, सर आई हैव जस्ट स्टार्टेड प्रिपेयरिंग फॉर कैट एंड आई एम फ्रॉम मेडिकल बैकग्राउंड, सो दिस सीरीज इज रियली हेल्पिंग मी अ लॉट रौनक सर, थैंक यू सो मच। या ओशिन थैंक यू, एंड आई अंडरस्टैंड दैट ऑल दोज हु हैव लेफ्ट मैथमेटिक्स लॉन्ग बैक, चाहे आपका पीसीबी था या फिर आपने कॉमर्स लिया था या आपने आर्ट्स लिया था 11 12th में, तो आप लोगों का मैथ्स के साथ में टच छूट गया होगा। सो दिस इज द एग्जैक्ट रीजन व्हाई हैव स्टार्टेड दिस सीरीज, ठीक है ना। एंड गाइज यू हैव ऑलमोस्ट 11 मंथ्स टू प्रिपेयर फॉर कैट, अगर आप एक महीना बेसिक्स ऑफ मैथ्स के लिए भी डेडिकेट करते हो दैट शुड नॉट हर्ट, अगर आपका फाउंडेशन स्ट्रांग हो जा रहा है, ठीक है ओशिन। सो कीप लर्निंग एंड साथ साथ में आप मेरे दूसरे सेशन भी अटेंड कर सकते हो। सो गाइज कमिंग बैक टू दिस क्वेश्चन, अभी इसका शॉर्टकट क्या है, इतना लंबा हम यूज करेंगे नहीं, हम इसका शॉर्टकट देखते हैं। तो वो शॉर्टकट समझने के लिए यहां पे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं, दोस्तों ध्यान से सुनो, ठीक है। सो यहां पे 1 प्लस 4 कितना होगा, कैन आई से इसका डिजिटल सम होगा 1 प्लस 4 5 प्लस ये 9 करेंगे तो कितना आएगा, 14 आएगा। 14 में 1 प्लस 4 किया तो कितना आया, 5 आ गया, क्या ये समझ में आ रहा है। सो अल्टीमेटली अगर मैं यहां पे 9 को कंसीडर ही नहीं करता हूं तो भी तो मुझे 1 प्लस 4 5 ही मिल रहा था ना। सो गाइस प्लीज अंडरस्टैंड, इन डिजिटल सम नंबर 9 इज एक्टिंग एज अ ब्लैक होल, इट इज एक्टिंग एज अ ब्लैक होल, उसका कोई मतलब उसमें आप कुछ भी ऐड करोगे रिजल्ट आपका वही रहेगा। जैसे मैंने 5 को 9 में ऐड किया रिजल्ट क्या आया, 14 आया, 14 में 1 प्लस 4 किया कितना आया, वापस 5 ही आ गया, ये जो था उतना ही आ गया, क्या ये समझ में आ रहा है। सो आप 9 को स्ट्राइक ऑफ कर सकते हो, आप जितने भी 9 है उसको स्ट्राइक ऑफ कर सकते हो, क्या ये कॉन्सेप्ट सबको समझ में आ रहा है, शो मी अ थम्स अप एंड डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस द लाइक बटन गाइस, कम ऑन जल्दी से पहले सब लोग लाइक बटन दबाओ और फिर मुझे थम्स अप दिखाओ कि आपको ये समझ में आ रहा है कि 9 ब्लैक होल क्यों है। जैसे मैं एक दूसरा एग्जांपल ले लेता हूं, 26 प्लस 18, कैन आई से 18 इज नथिंग बट 1 प्लस 8, 1 प्लस 8 विल बी 9, तो मैं इसको कंसीडर ही नहीं करूंगा, मेरा रिजल्ट सीधा मैं लिख दूंगा 2 प्लस 6 कितना आएगा 8, सो डिजिटल सम हैज टू बी 8 स्ट्रेट अवे, क्योंकि ये तो कितना हो गया 9, 9 को आपको कंसीडर करने की जरूरत ही नहीं है। अगर आप 9 को लेते भी तो देखो क्या होता है, 8 प्लस 9 कितना आएगा 17, 17 में 1 प्लस 7 करेंगे कितना आ जाएगा, वापस 8 ही आ जाएगा। सो एक्चुअली आपको ये लेने की जरूरत ही नहीं है, जहां पे भी सम 9 आ गया आप उसको बिल्कुल डिसअपियर कर दो, इसको इरेज कर दो, इग्नोर कर दो, करेक्ट है दोस्तों, यस। तो लेट्स अप्लाई दिस कॉन्सेप्ट इन दिस क्वेश्चन। अब यहां पे देखो, कैन आई से 6 प्लस 3 9 हो जाएगा, जितने भी 9 से उसको कैंसिल कर दो, 6 प्लस 3 9 हो गया मैंने कैंसिल कर दिया, 7 प्लस 2 9 हो गया मैंने कैंसिल कर दिया, 9 को कैंसिल कर दिया, 5 प्लस 4 9 कैंसिल कर दिया, 2 प्लस 3 प्लस 4 9 कैंसिल कर दिया, मतलब ये समेशन आपका क्या आएगा, 9 आ गया। जब सब कुछ कैंसिल हो गया मतलब 9 हो रहा है समेशन, आप करके देखो सीधा आप देख के बता सकते हो कि ये समेशन आपका 9 ही आ जाएगा, जितने भी 9s बन रहे हैं उसको कैंसिल करते जाओ। यस गाइस कम ऑन क्विकली शो मी अ थम्स अप इफ यू ऑल हैव अंडरस्टूड, यस मोस्ट ऑफ यू हैव कन्फर्म, ग्रेट। खुशी, राशि, प्रिया, ऋतुजा, सुमित, समीर, ईशानी, वैष्णवी, मोहित, मनीष, रोहित, शिवानी, एक्सीलेंट, आकाश, तो ये सबको क्लियर हो गया। सो इस तरीके से आप करोगे, यस निधि, संजय, करेक्ट, ओके। चलो तो अभी मैं आपको कुछ क्वेश्चन दे रहा हूं गाइज, मुझे इसका डिजिटल सम बताओ जल्दी से फास्ट, क्या आएगा इसका डिजिटल सम, जितने भी 9s है उसको पहले कैंसिल कर दो या जिसका एडिशन 9 हो रहा है उसको कैंसिल कर दो, सिर्फ बाकी का आपको देखना है ना, कम ऑन जल्दी से टाइप करो चैट बॉक्स में आपका आंसर। So Mohit is saying 5, Sumit is saying 5, what about others?
देखो सबसे पहले तो मैं 9 कैंसिल कर दूंगा, फिर जिसका समीशन 9 हो रहा है वो कैंसिल कर दूंगा, तो मुझे 7 + 2 9 दिख रहा है। इनफैक्ट मुझे 3, ये 3 and 6 भी 9 होता हुआ दिख रहा है, तो मैंने इसको कैंसिल कर दिया। तो बचा क्या, वॉट इज लेफ्ट, सो आई एम लेफ्ट विथ 2, 5 and 8। इसका समीशन करेंगे तो क्या आएगा, ठीक है, 8 plus गाइज देखो जो भी 9 हो रहे थे वो मैंने कैंसिल कर दिए, 3, 6, 9 हो गया, 7 + 2 9 हो गया, तो बचा कितना 2, 5 and 8। इसका समीशन कितना आएगा, 2 + 5 7 + 8 15, 15 में 1 + 5 करो कितना आएगा 6, द डिजिटल सम हैज टू बी 6, डिजिटल सम हैज टू बी 6 गाइज। अब अगर आप चाहो तो इसको नॉर्मल तरीके से करके देखो, 2 + 3 + 5 + 9 + 6 + 2 + 8 + 7 + 9, ठीक है, इसको ऐड करके देखो, 2 + 3 5 + 5 10 + 9 19 25 27 35 42 and 51, ये कितना आया, 51 आया, 51 में 5 + 1 करो कितना आएगा 6 आएगा कि नहीं, तो इतना सारा करने की जरूरत ही नहीं थी, जो भी कैंसिल हो रहे उसको उड़ा दो। Yes, it's only for 9. 9 is the only black hole in this. ठीक है ना? Everyone, is that clear? तो आपको ऐसे करने की जरूरत ही नहीं है, ऑब्जर्वेशन से कर सकते हो, बहुत लिमिटेड चीजें बचेगी, ठीक है। चलो कुछ और रिजल्ट लेते हैं जल्दी से, इसका मुझे बताओ डिजिटल सम, थोड़े से ऐसे प्रैक्टिस कर लेते हैं फिर हम आगे एप्लीकेशन पे जाएंगे। क्रिस्टल क्लियर, एक्सीलेंट। You know, if you are preparing for bank exams, RRB, NTPC and all, उसमें बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आते हैं लेकिन कॉम्प्लिकेटेड एडिशन, मल्टीप्लीकेशन, परसेंटेज आते हैं। दैट इज वेयर दिस कॉन्सेप्ट इज वेरी वाइडली यूज। इनफैक्ट इफ यू अपियर फॉर सम स्टेट लेवल एंट्रेंस एग्जाम, अगेन आप देखोगे स्टेट लेवल एंट्रेंस एग्जाम में काफी सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं लेकिन कैलकुलेशन बहुत ज्यादा होता है, अगेन इन दैट यू कैन यूज दिस डिजिटल सम। जैसे महाराष्ट्र सीईटी हो गया या फिर तमिलनाडु सीईटी हो गया, टेन सेट मैट एग्जाम है, ऐसे एग्जाम्स में आप ये कॉन्सेप्ट को बहुत ज्यादा यूज कर सकते हो, कैट के अंदर भी ये कुछ जगह पे यूज हो सकता है। एक्सीलेंट गाइज, द आंसर विल बी 5, आंसर विल बी 5, मैं एक बार फिर से बता देता हूं। तो कैंसिल क्या करेंगे, तो 6 + 3 9 हो गया, 8 + 1 9 हो गया, ठीक है ना, 7 + 2 9 हो गया, तो बचा कौन सा मेरा 3 + 5 8 + 5 13 + 1 14, 14 बचा मेरा, उसमें 1 + 4 कर दो 5 आ जाएगा, करेक्ट। यस सरोज, एक्सीलेंट। विदिशा, युवराज, करेक्ट, ओके फाइन गाइस। चलो तो अभी सेम तरीके से आप यहां पे भी कर सकते हो कि देखो 6 3 6 3 9 9 कैंसिल हो गया, 2 3 4 समीशन 9 होता है कैंसिल हो गया, तो बचा क्या 3 + 4 7, डिजिटल सम सीधा 7 आ गया। Do you all agree with me? Yes, guys. Excellent, excellent. चलो अभी मल्टीप्लीकेशन में जाते हैं। So वैष्णवी has one query, सर हम इसे 9 में है उसे क्यों कर रहे हैं, और भी कोई नंबर भी तो हो सकता है ना? नहीं, सी वैष्णवी, दैट इज वॉट आई एक्सप्लेन कि 9 के अंदर आप कोई भी समीशन ऐड करोगे वो रिजल्ट आपका उतना ही रहेगा। जैसे 23 में एक नंबर लेता हूं, ध्यान से सुनो वैष्णवी फिर से एक बार, 2 + 3 कितना होगा 5, अगर मैं इसकी जगह पे 23 + 9 करूंगा तो 23 + 9 कितना आएगा 32, 32 में 3 + 2 करो कितना आएगा 5 ही आएगा, कहने से ये 5 ही रहता है, ये 9 आपने ऐड किया या ना किया रिजल्ट आपका 5 ही रहेगा। सो दैट्स व्हाई आई सेड के 9 इज द ब्लैक होल। आर यू क्लियर विद दिस एवरीवन? समीशन में 9 ब्लैक होल है। अच्छा बिल्कुल वैसे ही गाइज, अभी ध्यान से सुनो, अगर मल्टीप्लीकेशन में 9 आया तो आपको कुछ भी नहीं देखना है, डिजिटल सम हमेशा सीधा सीधा 9 हो जाएगा। अगर मल्टीप्लीकेशन में एक बार 9 आ गया मतलब डिजिटल सम सीधा 9 हो जाएगा। जैसे मैं एक और एग्जांपल लेता हूं, सपोज एक नंबर है 34 × 18, कैन आई से 18 इज नथिंग बट 1 + 8 9 होता है,
सो 34 इंटू 9 करोगे डिजिटल सम हमेशा 9 आएगा. इन सिंपल वर्ड्स 9 के मल्टीपल का कोई भी नंबर ले लो डिजिटल सम 9 ही रहेगा. ये क्लियर है? 9 के मल्टीपल का कोई भी नंबर ले लो डिजिटल सम 9 ही रहेगा. No, Ocean, you have been there since beginning. So I'll tell you plenty of situations where we are going to apply this concept. So guys, ये जो पूरा session है उसके दो parts है. पहले हम समझ रहे हैं कि digital sum जल्दी से जल्दी निकाले कैसे. उसमें nine digit nine का role क्या है. Once we have understood the technique, now we'll apply it in different situation. मैं आपको सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट का सिचुएशन दिखाऊंगा, परसेंटेज का सिचुएशन दिखाऊंगा, ज्योमेट्री का सिचुएशन दिखाऊंगा जहां पे ये एप्लीकेबल होगा. आर गेटिंग दिस पॉइंट एवरीवन? यस, इज इट क्लियर? या ओके. चलो सो गाइज लेट्स अंडरस्टैंड द अदर थिंग्स एवरीवन. ये क्लियर है ना? राइट, ग्रेट. अच्छा, अभी तक भी काफी लोगों ने लाइक बटन नहीं दबाया है. कम ऑन गाइज, लेट्स हैव 50 लाइक्स एटलीस्ट फॉर दिस सेशन. 50 लाइक तो इसके लिए बनते हैं यार. 50 लाइक्स है ना? कम ऑन एवरीवन. राइट, अभी यहां पे देखते हैं. नो, यू हैवंट मिस्ड एनीथिंग ओशिन. सो वी हैव स्टार्टेड द मोमेंट यू हैड जॉइंड, सो नथिंग टू वरी अबाउट. ओके गाइज, जैसे ये मल्टीप्लीकेशन है, कैन आई से 2 प्लस 3 प्लस 4 इज नथिंग बट 9 एवरीवन? सो ये पूरा मल्टीप्लीकेशन का डिजिटल सम क्या आ जाएगा? 9 ही आ जाएगा. सिंपल, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है. करेक्ट? यस, बहुत ही आसान हो गया. राइट, ओके. सो गाइज, वंस अगेन दिस इज माई शेड्यूल. इनकेस इफ यू आर न्यू टू माई सेशन एंड इफ यू आर वंडरिंग वेन डू आई कंडक्ट सेशन, सो टेक अ ग्लांस क्विकली. You can also take screenshot of this. Moreover, please be part of my Telegram group. This is my Telegram group. तो आप इसको जल्दी से join कर सकते हो अगर आपने अब तक join नहीं किया है. The link has been provided in description. Okay, fine. So guys, digital sum और भी काफी जगह पे use होता है. जैसे अगर मुझे इसका digital sum निकालना है 54 raised to 41, तो can I say 5 plus 4 यहाँ पे 9 हो जाएगा. And 9 raised to any power, digital sum will remain 9. Correct है? Digital sum 9 रहेगा. Everyone, ये सबको समझ में आ रहा है ना? है ना? Okay. Same way, 6 raised to 37. क्या मुझे बताओगे इसका digital sum क्या होगा? दोस्तों, 6 raised to 37 का digital sum क्या होगा? चलो, सोच के बताओ. पिछला वाला तो बहुत ही आसान था तो सीधा हो गया, बट ये वाला थोड़ा ट्रिकी है. लेट्स सी हाउ मेनी ऑफ यू आर यूजिंग द ब्रेन्स. आपको सोचना पड़ेगा इसके लिए. 6 raised to 37 का डिजिटल सम क्या होगा दोस्तों? ओके, सो वी आर गेटिंग डिफरेंट आंसर्स. प्रिया एंड सुमंत आर सेइंग 6, बट ऋतुजा एंड संजय आर गिविंग डिफरेंट आंसर्स लाइक 7 and 9. व्हाट अबाउट अदर्स? आई वांट ऑल ऑफ यू टू टाइप योर आंसर इन द चैट बॉक्स. प्लीज टाइप योर आंसर इन द चैट बॉक्स गाइस. सो निधि इज ऑल्सो सेइंग 6, मनीष 6, सुमित एंड सरोज 9. कम ऑन एवरीवन. As I always mention, when you attend my sessions, make a point to interact with me. Interact in the sense, respond to my questions, type your viewpoint, your answer in the chat box. You know, that will definitely increase your confidence. No, Suman, 6 power anything is not 6. Remember, 6 raised to 2, it's 36. 36 is nothing but 9. See, so 6 raised to any power will not be 6. Remember this thing. Hai na? No idea, honestly. Okay.
Fine. See, guys, the answer has to be 9. Answer has to be 9. Let's understand. Can I say 6 raised to 37 is equal to 6 square into 6 raised to 35? Do you all agree with this, guys? You know, I can write 6 raised to 37 as 6 square into 6 raised to 35. Yeah. Okay, guys, answer is 9, by the way. Let me tell you why. So, pehle to ye samajh mein aaya na, what is 6 square? Yes, 6 square is 36 into 6 raised to 35. We don't know what is 6 raised to 35, leave it aside. But can I say this is nothing but 9? 3 plus 6 is 9. 9 into anything, digital sum has to be 9. 9 into anything, the digital sum has to be 9. Yes? क्लियर है सबको अभी ये तो आंसर द डिजिटल सम ओवर हियर विल बी 9 गाइस राइट एवरीवन ओके एक्सीलेंट चलो ये पॉइंट क्लियर हो गया सबको फाइन ना गाइस हाउ टू अप्लाई डिजिटल सम ओवर हियर जैसे आपको अगर जैसा मैंने कहा स्टेट लेवल एंट्रेंस एग्जाम में आपको बोर्ड मार्क्स बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं ऑफकोर्स कैट जेट वगैरह में नहीं आते हैं बट कुछ एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं राइट तो यहां पे आप डिजिटल सम से ऑप्शन को सीधा एलिमिनेट कर सकते हो राइट ओके सो रोहित दैट लॉजिक इज ऑल्सो करेक्ट और वो नहीं है क्या नहीं बुलाओ उसको कौन मौसी हाँ वो जिग्नेश है नहीं है क्या को फोन करो या सॉरी गाइस ओके जस्ट अ मोमेंट सो Yes, now how to do this thing? So guys, multiple ways, of course, you will have to use board mass over here. So division will be done first. So what you can do is, remember one thing. Don't try to get into decimals up to the extent possible. For example, this digit sum is 2. What is this digit sum? So this digit sum is 3. So 6 divided by 2, kitna hoga? Can I say it's going to be 3? I mean, this is 3 plus 1 plus 2 is 6. 6 divided by 2 is 3. So this digit sum will come out to be 3. Now it's very easy for me. 2 plus 6, 8 into 1 plus 2, 3 plus 3 minus 5 plus 6. What is 5 plus 6? 11. 11 can also be written as 5 plus 6 is 11. 11 can be written as 2. So I can write this as 2. So what will be this one? 8 threes are 24. So 24 is what? 2 plus 4, 6 plus 3 minus 2. It's going to be 1. So answer has to be 7. Kya ye sabko samajh mein aaya? Dosto, have you all understood this? Correct? Okay. Excellent. Fine. Okay. So guys, this is what we have discussed. We up till now we have discussed these points guys just give me 2 minutes I'll need 2 minutes I'll be back in 2 minutes okay right everyone please be here I'll be back in 2 minutes Yeah, hi guys. Come on. Chalo, let's continue. There's a small interruption. Okay, so this is what we have discussed up till now. Now let's go ahead. Guys, these are some practice questions. Everyone, quickly show me a thumbs up if you all are back. Hai na?
लंच कटे मत बैठ जाना, कम ऑन गाइस कम बैक. राइट, सो आई थिंक आई विल हैव टू डिसअपीयर बिकॉज आंसर ऑप्शन विल नॉट बी विजिबल. यस, नाउ प्लीज टेल मी विच ऑप्शन इज करेक्ट फॉर दिस. इफ यू आर टू सॉल्व दिस क्वेश्चन बाय द मेथड ऑफ डिजिटल सम, ट्राई टू अप्लाई डिजिटल सम, डू नॉट डू इट बाय कन्वेंशनल एडिशन एंड टेल मी विच ऑप्शन इज करेक्ट. एवरीवन, quickly type the answer option in the chat box. Mohit is saying D. Okay, what about others? Guys, one more thing. In case if you are not aware about this, then at 6 PM, आज 6 बजे हमारा क्लास है DI का. यहाँ पे ही है DI session. ठीक है, मैंने शेड्यूल भी आपको दिखाया था. सो प्लीज बी देयर फॉर दिस DI सेशन एट 6 PM. यू नो वी रियली प्रैक्टिस सम रियली गुड सेट्स. जैसे आज का एक केसलेट है कैट का, प्रीवियस ईयर केसलेट मैं कराने वाला हूं. तो सब लोग उधर 6 बजे आ जाओगे. ठीक है ना? यस, द आंसर इज ऑप्शन डी. नाउ लेट्स सी हाउ टू क्विकली सॉल्व दिस क्वेश्चन गाइस. सो यहां पे अगर आप देखोगे 9 सबसे पहले कैंसिल कर दो, 639729, तो ये तो सीधा 9 हो गया, मतलब मुझे इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी. यहां पे 4 + 5 9 2 3 4 9 2 3 4 भी 9 हो गया, तो ये समेशन 9 आएगा. तो कौन से ऑप्शन में डिजिटल सम 9 आ रहा है? चेक दिस वन, दिस डिजिटल सम इज 9. यस रोहित, ओवर हियर ओनली, यहां पे ही सारे सेशन होते हैं. तो जैसे यहां पे भी अगर मैं करता हूं 8 + 1 9, 8 + 7 15 + 3 18 18 आएगा आपका समेशन, 18 में 9 आ जाएगा. सो दैट्स व्हाई आई विल गो अहेड विद दिस ऑप्शन. ऑफ कोर्स ऐसा भी हो सकता है कि एक दो ऑप्शन ऐसे है जिसमें दोनों में डिजिटल सम 9 आ रहा है. सो देन इन दैट केस यू मे हैव टू पुट योर ड्यू डिलीजेंस, बट आई एम जस्ट शोइंग वन वे. राइट, ओके. सिमिलरली गाइज, जल्दी से बताओ इसमें कौन सा आएगा. इसमें कौन सा आएगा दोस्तों, कम ऑन. फिर हम दूसरे क्वेश्चंस लेते हैं. ट्राई टू डू इट बाय डिजिटल सम रादर देन नॉर्मल एडिशन. जैसे जो भी 9 बन रहे हैं वो कैंसिल कर दो. ठीक है, जो भी 9 बन रहे हैं वो कैंसिल कर दो, तो ये बचा 4 and 1, दैट इज 5. वैसे यहां पे 6 3 8 1 कैंसिल हो गया, तो बचा क्या, 7 + 5 12 12, मतलब 3 आ गया. 5 + 3 8. डू यू ऑल अग्री डिजिटल सम शुड बी 8? एवरीवन करेक्ट, डिजिटल सम शुड बी 8 ओवर हियर. राइट, अभी देखते हैं किसमें डिजिटल सम 8 हो रहा है ना. सो गाइस लेट्स सी डिजिटल सम इसमें कितना हो रहा है. तो 7 and 2 चला जाएगा, 7 and 2 चला जाएगा, तो बचा क्या, 5 + 5 10. इसका डिजिटल सम तो 1 हो रहा है, 1 नहीं चलेगा. इसमें भी 7 and 2 चला गया, 5 and 4 चला गया, तो इसका तो डिजिटल सम 7 हो गया, ये भी नहीं चलेगा. इसका देखते हैं, सो 7 and 2 चला गया, तो अभी कितना बचा, ये 5 + 5 10 10, मतलब 1 हो जाता है. 1 + 1 2 प्लस 7 कितना आएगा, 9 आएगा. सो इसका डिजिटल सम 9 आ रहा है, ये भी नहीं चलेगा दोस्तों. डू यू ऑल अग्री विद दिस? सो आंसर हैज टू बी नन ऑफ दिस, है ना. आपको चेक करने की आगे जरूरत ही नहीं है, नन ऑफ दिस ही आएगा, इसमें से कोई भी सही नहीं होगा. क्योंकि डिजिटल सम गाइस, डिजिटल सम दोनों तरफ सेम होने चाहिए. इज दैट क्लियर एवरीवन? यस, कम ऑन, चलो.
सो अभी हम मल्टीप्लीकेशन के लिए जाते हैं. आई एम श्योर यू कैन इजिली डू दिस मल्टीप्लीकेशन. राइट, सो गाइज सिमिलरली इफ यू आर टू सॉल्व 3 नंबर्स मल्टीप्लीकेशन, आई एम श्योर यू कैन डू इट, है ना, कर सकते हो ना ये एवरीवन. हाँ, लेट्स लुक एट दिस क्वेश्चन. ठीक है, ये नंबर जो है 23 है, बाय द वे दिस इज 23, दिस इज 94 एंड दिस इज 57. आई एम श्योर ऑल ऑफ यू कैन रीड. ठीक है, तो मैं यहां पे फिर से एक बार लिख देता हूं, दिस इज 57 एंड दिस वन इज 94. यस ओशीन, इट्स डेफिनेटली एक्साइटिंग. ओके, मतलब दोस्तों देखो, आपने अगर काफी अलग अलग चीजें सीख के रखी है तो आप कहीं भी अप्लाई कर सकते हो. यू नो इफ यू आर अटेंडिंग माई सेशन, ये फ्री सेशन अटेंड कर रहे हो या प्लस सेशन अटेंड कर रहे हो, मैं काफी जगह पे आपको बताऊंगा कि ये डिजिटल सम हमें यूज करना है. ओके, सो राशि इज सेइंग ऑप्शन डी फॉर दिस क्वेश्चन. राशि, इज दैट सो? या ऑप्शन 3 आएगा. गाइस, डिजिटल सम से करो. देखो ये 9 प्लस 4 13, मतलब 4 आ जाएगा. यहां पे 9 की जरूरत ही नहीं होगी आपको. 3 प्लस 2 5, 5 प्लस 7 12, 12 मतलब 1 प्लस 2 3, तो 3 इंटू 5 इंटू 4 कितना होगा, 5 इंटू 4 कितना हो गया 20, 20 मतलब 2 पकड़ लो, 20 में 2 प्लस 0 कर दो 2 हो गया, तो 2 3 जा क्या आएगा 6. मेरा डिजिटल सम 6 आना चाहिए. डू यू ऑल अग्री विद दिस? तो कौन से में मेरा डिजिटल सम 6 आ रहा है, प्लीज चेक दैट, कहां पे डिजिटल सम 6 आ रहा है. तो 2 3 4 तो 9 हो गया. ये ट्रेल्स याद रखना सीखो, ट्रेल जो है ना वो याद रखो. 2 3 4 मतलब 9 होता है, 5 प्लस 4 मतलब 9 होता है, 7 प्लस 2 9 होता है, 8 प्लस 1 9 होता है. तो इस तरीके से अगर आपको याद होगा आसानी से हो जाएगा. तो कहने से इसमें डिजिटल सम 6 आ रहा है. डू यू ऑल अग्री? अब यहां पे देखते हैं. सो गाइज, ये 3 6 9 हो गया, 1 प्लस 2 3 प्लस 5 8, यहां पे डिजिटल सम 8 आएगा, नहीं चलेगा. 2 3 4 9 हो गया, 1 4 4 9 हो गया, यहां पे डिजिटल सम 9 आ रहा है, नहीं चलेगा. एंड सेम वे 3 6 9 हो गया, 2 3 4 9 हो गया, तो बचा क्या 1, यहां पे डिजिटल सम 1 आ गया, नहीं चलेगा. हमें कौन सा डिजिटल सम चाहिए था? वी वांटेड 6, सो दैट्स व्हाई यू विल गो विथ ऑप्शन ए. अब मुझे बताओ ये क्वेश्चन आसान हुआ कि नहीं. गाइज, एक्चुअली व्हेन यू आर यूजिंग दिस मेथड इन एक्चुअल एग्जाम, योर माइंड इज गेटिंग रिलैक्स्ड. यू नो योर माइंड इज गेटिंग रिलैक्स्ड क्योंकि यहां पे आप अपनी न्यूमेरिकल स्किल यूज नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ ऑब्जर्वेशनल स्किल यूज कर रहे हो. कंटिन्यूअसली आप कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो तो आपका माइंड यूज हो रहा है. बट एक्चुअली जब आप ऐसे इस तरीके से करते हो तो आपके माइंड को आराम भी मिल जाता है, बिकॉज यू आर यूजिंग योर ऑब्जर्वेशनल स्किल्स. एंड इट्स वेरी मच नेसेसरी इन एग्जाम टू रिलैक्स योर माइंड. यू नो इंजिन कंटिन्यूस आपका गर्म होता रहता है, तो आपको थोड़ा सा उसको रिलैक्स करने की जरूरत होती है कि नहीं दोस्तों? मॉक टेस्ट लिखो, पता चलेगा. इट्स डेफिनेटली रिगरस, है ना? ओके प्रिया, डिजिटल सम 6 कैसे आया, ये तो मैंने अभी बताया ना आपको. एवरीवन, क्या आपको समझ में आया डिजिटल सम 6 कैसे आया? ये तो आसान था. कम ऑन, अभी भी काफी लोगों ने लाइक बटन नहीं दबाया. जिसने भी नहीं दबाया जल्दी से दबाओ गाइस. इस सेशन के लिए लाइक तो बनता है, इनफैक्ट हर एक सेशन के लिए लाइक बनता है. ठीक है, सो प्लीज सप्लाई मी सम पावर गाइस विथ योर लाइक्स. ओके, यस, इफ यू डू इट बाय एक्चुअल कैलकुलेशन, डेफिनेटली आप करके देखो यार. कैलकुलेटर नहीं है तो धुआं निकल जाएगा दोस्तों. चलो अभी हम ये देखते हैं कि डिजिटल सम डेसिमल नंबर में कैसे यूज होगा, फॉर डेसिमल नंबर्स गाइस. बट उसमें प्लीज रिमेंबर, प्लीज नोट दिस पॉइंट, डिजिटल सम कांट बी यूज्ड फॉर अप्रोक्सीमेटेड ऑप्शन. जहां पे अप्रोक्सीमेटेड ऑप्शन है वहां पे डिजिटल सम यूज नहीं कर सकते, सीधी सी बात है. तो हम वहां पे ही डिजिटल सम यूज कर सकते हैं जहां पे आपको एग्जैक्ट आंसर दिया है. अब देखो ये कितना आसान हो जाएगा, कितना आसान हो जाएगा. जल्दी से हम इसका डिजिटल सम निकालते हैं. कहने से दिस विल बी 5, 6 प्लस 8 14 प्लस 2 16, मतलब ये 7 आ जाएगा, 7 आ जाएगा, राइट?
एंड ये कितना आ जाएगा, 5 + 2 = 7 + 1 = 8, 8 आ गया, तो उसमें भी 7 8 जा कितना हुआ 56, 56 क्या हुआ 5 + 6 = 11, 11 मतलब 2 हो गया, क्या ये अग्री करते हो? सो बेसिकली ये डिजिटल सम 2 है, 2 × 5 कितना आएगा 10, 10 मतलब क्या हो गया 1 + 0 = 1, ये सारा माइंड में होना चाहिए। एक्चुअली अगर मैं इसको कर रहा हूँ मैं सीधा यहाँ पे 1 लिखूंगा, आई विल टेक हार्डली 10 सेकंड्स टू गेट दिस 1 एज द डिजिटल सम। इफ यू कैन ऑल्सो डू इट गाइज नथिंग लाइक दैट। सो बेसिकली आपका डिजिटल सम 1 आएगा। नाउ लेट्स सी कि डिजिटल सम 1 कहाँ पे आ रहा है, कौन से ऑप्शन में डिजिटल सम 1 आ रहा है। सो 5 + 5 = 10, डिजिटल सम 1 आ गया, करेक्ट। क्या इसमें 1 आएगा? नहीं। इसमें कितना आएगा? 3 आएगा, 3 नहीं चाहिए। इसमें कितना आएगा? 2 आएगा, नहीं चाहिए। इसमें कितना आएगा? इसमें भी 2 आएगा, नहीं चाहिए। यस एवरीवन, ऑसम है ना। सो एवरी आफ्टरनून वी विल लर्न दिस काइंड ऑफ शॉर्टकट्स एंड विल लर्न दिस काइंड ऑफ बेसिक्स। अभी मंडे से जो हमारे सेशन रहेंगे गाइस, दे विल बी एक्चुअल मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स लाइक फ्रैक्शंस, डेसिमल्स, सर्ड्स, इंडाइसेस, लॉगरिदम, एचसीएफ, एलसीएम, परसेंटेज, एलजिब्रा, ज्योमेट्री। दिस इज व्हाट वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम मंडे। एक एक करके सारे टॉपिक हम कंप्लीट करते जाएंगे। अब तक आज तक मैंने जो आपको सिखाया, पहले 3 सेशन में मैंने आपको सारे शॉर्टकट सिखाए इंक्लूडिंग दिस सेशन। ये हमारा 3rd सेशन है, हमने सिर्फ शॉर्टकट सीखे हैं। मंडे से हम कॉन्सेप्ट सीखना शुरू करेंगे। ऑफकोर्स कॉन्सेप्ट के साथ में मैं शॉर्टकट तो सिखाऊंगा ही सिखाऊंगा, तो सब लोग उधर चाहिए। एंड प्लीज इन्फॉर्म एवरी फ्रेंड, आपके जो जितने भी फ्रेंड्स हैं जो प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आप उनको भी बताओ कि चलो 2 बजे की क्लास अटेंड करते हैं, मजा आएगा। आपके ग्रुप हो गए तो आपको भी मजा आएगा, सो मुझे भी मजा आएगा, ठीक है। चलो तो गाइज प्लीज अप्लाई कॉन्सेप्ट ऑफ डिजिटल सम फॉर दिस क्वेश्चन एंड टेल मी एवरीवन, प्लीज टेल मी। एंड इफ यू वॉन्ट टू डू अ स्मॉल फेवर टू मी गाइज, ये सेशन का जो लिंक है ना, दिस सेशन लिंक, तो आप इसको कॉपी कर सकते हो। देखो आपको शेयर का बटन दिखेगा, शेयर का आपको बटन दिखेगा, तो प्लीज क्लिक ऑन दैट, कॉपी द लिंक एंड प्लीज शेयर इट ऑन योर FB पेज, इंस्टा पेज एंड अदर व्हाट्सएप ग्रुप। व्हाट्सएप पे आप शेयर कर सकते हो, ठीक है। यस रोहित, 6 बजे मैं DILR सिखाता हूं, जैसे आज शाम को 6 बजे DI का क्लास है, मैंने अभी तो शेड्यूल दिखाया आपको। ठीक है, आप सब लोग शेयर करना ये सेशन के लिंक को पर्टिकुलरली। क्या आंसर आएगा? सब लोग कह रहे हो ऑप्शन सी। डू यू ऑल अग्री गाइस, इज इट गोइंग टू बी ऑप्शन सी? देखो एक चीज बताता हूं, सीधा मेरा नजर गया ये नंबर पे, 9 हो गया, मतलब डिजिटल सम कितना आएगा 9। डू यू ऑल अग्री विद दिस? 2 + 2 = 4, 2 + 2 + 5, ये कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा। तो मल्टीप्लीकेशन में एक बार 9 आ गया मतलब डिजिटल सम क्या आएगा 9 आएगा। एडिशन में 9 आता है तो उसको स्ट्राइक ऑफ कर देना है, ये ध्यान में रखना। अब देखते हैं किसमें 9 आता है, तो लेट्स लुक एट दिस ऑप्शन। तो इसमें 8 + 1 चला गया सबसे पहले, तो मेरे पास बचा क्या 4 3 7 4, 18 हो गया, 18 मतलब 9 आ गया डिजिटल सम, करेक्ट। सो दिस इज हाउ यू कुड हैव सॉल्व दिस क्वेश्चन। आई डोंट डिनाई गाइस के ऐसा भी हो सकता है 2 ऑप्शन के अंदर डिजिटल सम 9 आए, ऐसा तो होगा नहीं कभी, 3-4 में 9 आ रहा है डिजिटल सम, ऐसा कभी नहीं होगा, पर 2 ऑप्शन में आ सकता है, तो फिर आप थोड़ा जजमेंट यूज करके आप एलिमिनेट कर सकते हो। एक तो वो तरीका हो गया, जैसे फॉर एग्जाम्पल वी कैन ऑल्सो चेक फॉर लास्ट डिजिट, इसमें हम लास्ट डिजिट भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर इन दोनों में डिजिटल सम 9 आ रहा है, दोनों में 9 आ रहा है, तो मैं लास्ट डिजिट चेक कर सकता हूँ कि इसमें लास्ट डिजिट कितना आ सकता है,
एंड अकॉर्डिंगली आई कैन डिसाइड कि भाई मेरा डिजिटल सम कितना आएगा, राइट। बट डेसिमल नंबर है तो लास्ट डिजिट थोड़ा सा चेक करना मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे 60 भी हो सकता है, 40 भी हो सकता है, राइट। बट जस्ट आई एम गिविंग यू सम फूड फॉर थॉट। ओके, ठीक है गाइज, अगर आपको जैसे कोई स्क्वायर नंबर देखना है, 88 का स्क्वायर, अभी मुझे नहीं पता 88 का स्क्वायर क्या है, मैं इतना तो कर सकता हूँ 8 प्लस 8 इज 16, 16 मतलब 7 हो जाएगा, 1 प्लस 6 7, तो मैं 7 का स्क्वायर करूंगा कितना आएगा 49, 4 प्लस 9 कितना होगा 13, 1 प्लस 3 कितना हुआ 4। सो बेसिकली इसका डिजिटल सम मेरा कितना आएगा, 4 आएगा कि नहीं, डिजिटल सम मेरा कितना आएगा 4 आएगा कि नहीं। तो अब देखते हैं कि कौन से नंबर में डिजिटल सम 4 आएगा। यहां पे देखो 7 प्लस 7 कितना हुआ गाइस, 7 प्लस 7 14, 14 मतलब 5 हो गया, 4 प्लस 4 8, 5 प्लस 8 13, 13 मतलब 4 आ जाएगा। तो डिजिटल सम हमें 4 चाहिए था, आप ऐसे भी चेक कर सकते हो। आर यू ऑल गेटिंग दिस पॉइंट एवरीवन? यस। तो सेम वे चलो इसका डिजिटल सम से निकालो, प्लीज फाइंड आउट क्या आएगा इसमें। मुझे तो बहुत ही आसान लग रहा है ये, तो ये क्वेश्चन तो मुझे बहुत देख के ही आसान लग रहा है। क्योंकि 1 प्लस 5 प्लस 6 11 होता है, सॉरी 1 प्लस 5 प्लस 6 12 होता है, 12 मतलब 1 प्लस 2 3 हो गया, 3 का स्क्वायर क्या आएगा 9, मतलब इसका डिजिटल सम आपका 9 हो जाएगा, इसका डिजिटल सम आपका 9 आएगा। देखो तो अभी देखो कौन से ऑप्शन में डिजिटल सम 9 आ रहा है, इट्स ऑप्शन ए। जब आप सब लोग कह रहे हो तो मैं इसको मान ही लेता हूं ऑप्शन ए ही होगा, देख के पता चल रहा है 2 3 4 9 3 6 9 9 ही रहेगा। जितना फास्ट आपका ऑब्जर्वेशन है गाइज उतना फास्ट आपका आंसर आएगा, ठीक है ना। यहां पे आपका फास्ट मैथ्स होना जरूरी नहीं है, फास्ट ऑब्जर्वेशन होना चाहिए, क्विक शार्प ऑब्जर्वेशन होना चाहिए, ठीक है। चलो नाउ लेट्स लुक एट हाउ टू टैकल दिस क्वेश्चन, हाउ टू टैकल दिस क्वेश्चन गाइज। हमें पूछा है 25%, अब ध्यान से सुनना मुझे, व्हाट इज 25% ऑफ 1984, राइट। तो सुनो इसको हम कैसे करते हैं, 25% ऑफ मतलब मल्टीप्लीकेशन 1984, ये याद है ना, बोडमास में ऑफ क्या होता है, मल्टीप्लीकेशन होता है। तो मैं इसका डिजिटल सम कर देता हूं 7, और यहां पे डिजिटल सम 9 तो हटा दो, 8 प्लस 1 9 हटा दो, तो बचा कितना 4। 9 समेशन में 9 को हटा देना है, ये मैं जब समेशन कर रहा था तो मैंने 8 प्लस 1 9 होता है हटा दिया, 9 को हटा दिया तो बचा क्या 4। 7 4 सा कितना होगा 28, 2 प्लस 8 कितना हुआ 10, 10 मतलब 1 हो गया। डिजिटल सम फाइनली क्या आ रहा है, 1 आ रहा है, डिजिटल सम इज 1। क्या ये अग्री करते हो आप सब लोग दोस्तों? अभी देखते हैं कौन से ऑप्शन में डिजिटल सम 1 आता है, लेट्स सी कौन से ऑप्शन में डिजिटल सम बनाता है। 6 प्लस 6 12 प्लस 4 16, 16 मतलब 7 डिजिटल सम आए, नहीं चाहिए। 10 प्लस, अरे ये क्या हो रहा है भाई, जस्ट मोमेंट, हाँ या 11 प्लस 6 17, 17 मतलब 8 हो गया, नहीं चाहिए। ये कितना हो गया 12 प्लस 6 18, 9 आ जाएगा, नहीं चाहिए। ये देखो 9 प्लस 6 15 प्लस 4 19, 19 आया। 1 प्लस 9 10, 10 मतलब 1 आ गया, यस इट हैज टू बी दिस वन, या सो आप इस तरीके से कर सकते हो डिजिटल सम। गाइस कम ऑन, मजा आया आज के सेशन में दोस्तों, मजा आया? तो अभी भी जिसने भी लाइक बटन नहीं दबाया जल्दी से दबाओ, तो थोड़े और लाइक्स मिल जाएंगे हमें, 50 नहीं तो 40 तक तो पहुंच सकते हैं। चलो और फिर इसके लिए ट्राई करो, यस तो अभी इसके लिए ट्राई करो। एंड मेडिकल स्टूडेंट के लिए तो गाइस बहुत इजी है आईएम में जाना, क्योंकि वो लोग तो रेड कारपेट बिछा रहे हैं आपके लिए कि आओ, इंजीनियर्स बहुत हो गए हैं, बीकॉम बीबीए बहुत हो गया, अभी उनको डाइवर्सिटी चाहिए फॉर अ चेंज,
तो मेडिकल स्टूडेंट है, थोड़ा 10th 12th अच्छा है, कैट परसेंटाइल 90 के ऊपर ले आए, डन, यू आर इन आईआईएम, राइट? हाँ, अरे किसी ने लाइक दबाया हुआ था, वापस लाइक दबा दिया तो वो कैंसिल हो गया, अरे वापस दबा दो, ठीक है? आई एम सेइंग जिसने नहीं दबाया था उनको दबाना था, राइट? That really lifted you up. Okay, great. ठीक है, excellent. Motivation session. अविनाश को motivation session चाहिए. In fact, दोस्तों, I am thinking, I am reading some really nice books about autobiography. It's autobiography of certain business leaders. And I am thinking, why not to keep one session every week on this? मतलब पढ़ना तो हम हमेशा करते हैं, मैं डे इन डे आउट पढ़ाता हूँ. एक सेशन हर वीक कुछ ऐसा रखे जिसमें हम सिर्फ बिजनेस के बारे में बात करें. हाउ टू बिकम अ सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर, व्हाट मिस्टेक्स द अदर एंटरप्रेन्योर्स हैव कमिटेड, व्हाट काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज लाइज गोइंग फर्दर, व्हाट आफ्टर एमबीए, तो कुछ इस पर डिस्कशन करें हम, है ना? राइट, सो विल डेफिनेटली कीप इट. ओके, पहले इसका आंसर बता दो. ज्यादातर लोगों ने कहा है बी, और इतनी ज्यादातर संख्या में अगर आप बी बताओगे तो मैं तो एक्सेप्ट कर ही लूंगा. बहुत ही आसान है, देखो डिजिटल सम, इसका आएगा 1, इसका आएगा 9, इसका आएगा 8, इसका आएगा 8. बहुत ही आसान है, राइट? अभी मैं इसका डिजिटल सम देखता हूं. 9 इंटू एनीथिंग, कैन आई से इट हैज टू बी 9? तो एक ही ऑप्शन है, कुछ करना ही नहीं था मुझे, तो कुछ करना ही नहीं था मुझे, ठीक है? यस, सो जस्ट गिव मी सम टाइम एंड आई विल ट्राई टू डू इट. EWS का कैट में कुछ सुविधा है? दीपज्योत भाई, EWS के लिए तो बहुत कुछ है कैट में. मैंने एक वीडियो पूरा रिलीज किया है, सम फैक्ट्स अबाउट आईआईएम्स. एक RTI फाइल किया था मेरे ही एक स्टूडेंट ने, RTI फाइल किया था अभी रिसेंटली, और उसके बेसिस पे हमें इंफॉर्मेशन मिला है. 20th January को मैंने ये वीडियो रिलीज किया है, प्लीज चेक दिस वीडियो ऑफ माइन. एक 5 मिनट का वीडियो है. EWS वालों के लिए तो सबसे ज्यादा सुविधा है, क्योंकि द नंबर ऑफ सीट्स डिवाइड बाय नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स इज द हाईएस्ट. सीट्स ज्यादा है, एप्लीकेंट्स कम है, मतलब परसेंटेज में मैं कह रहा हूं, ये परसेंटेज वाइज में कह रहा हूं. सो हम हमेशा एक रेशियो निकालते हैं, परसेंटेज सीट्स डिवाइड बाय द परसेंटेज ऑफ टोटल एप्लीकेंट्स. सो दैट रेशियो इज हाईएस्ट फॉर EWS कैटेगरी. Can you believe this? दोस्तों, so देख लेना, वो वीडियो देखना, सब आपको समझ में आ जाएगा. The answer over here is option B because the digital sum is 9. Okay, दोस्तों, fine. Even for such complicated calculations, you can use digital sum, right? IIMS में definitely है दीप ज्योति, RTI से मेरे पास information आया है, please check for that, ठीक है? Right, please check for that. मैं कुछ खुद का नहीं बता रहा हूं, जो मेरे पास RTI से आया है, proper authenticated by IIM Indore, right? मैं वो दिखाता हूं, ठीक है guys? चलो, so वो question आप सब लोग कर सकते हो, ये question तो आप कर ही सकते हो, right? But let's look at this question. Principal 500 है, rate of interest 10% है, number of years 2 है, compound interest आपको निकालना है, right? annual compounding पे आपको compound interest निकालना है. तो आपको पता है compound interest is amount minus principal. अब amount क्या होता है? Principal into 1 plus r upon 100 whole raised to n होता है. तो यहां पे प्रिंसिपल कितना है? 500 इंटू 1 प्लस रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 10. 10 अपॉन 100 करेंगे तो क्या आएगा? 0.1 आ जाएगा, और 2 साल के लिए है तो 2 लिख दिया. ऑफ कोर्स ये सारा आप अपने माइंड में कर सकते हो, मैं तो आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है? आई एम जस्ट गिविंग यू वन एग्जांपल.
इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो क्या आएगा, 1.1 आएगा. कैन आई से दिस इज 1 प्लस 0.1 इज 1.1. 1.1 में डिजिटल सम क्या हो गया, 2. 2 का स्क्वायर कितना होता है 4. 4 इंटू क्या हुआ 5. 4 इंटू 5 कितना हुआ 20. 20 मतलब डिजिटल सम कितना आ गया 2. राइट तो मतलब मेरा अमाउंट का आ गया 2 माइनस ये प्रिंसिपल. प्रिंसिपल आपका कितना है 500, मतलब डिजिटल सम 5 ले लो. अब जब भी ऐसा होता है कि एक नंबर दूसरे से बड़ा है तो आप इसमें 9 भी ऐड कर सकते हो. आप 9 यहां पे ऐड कर सकते हो. जैसे हम 9 कैंसिल कर सकते हैं वैसे 9 ऐड भी कर सकते हैं. तो मैं क्या करूंगा, 9 प्लस 2 11 माइनस 5 करूंगा, डिजिटल सम आ रहा है 6. डिजिटल सम आ रहा है मेरा 6. ओके तो अब यहां पे मैं देखूंगा कि किसमें डिजिटल सम मेरा 6 आएगा, ये मुझे देखना है. एक बार चेक कर लो, कैलकुलेशन चेक कर लो, जरा कुछ गलती लग रही है मुझे. ठीक है जस्ट अ मोमेंट. नहीं, डिजिटल सम आपका 6 नहीं आना चाहिए, ये तो 2 आ रहा है. ठीक है, ये तो हमें अमाउंट मिला, अमाउंट का डिजिटल सम हमारा 2 आ रहा है. हमें तो अमाउंट माइनस प्रिंसिपल करना पड़ेगा ना दोस्तों. विल हैव टू डू अमाउंट माइनस प्रिंसिपल. या जस्ट अ मोमेंट. ठीक है तो एक बार फिर से देख लेते हैं जल्दी से. नंबर ऑफ इयर्स 2 है आपके, रेट ऑफ इंटरेस्ट 10 है ना. आई थिंक वी हैव कमिटेड सम मिस्टेक ओवर हियर. सो दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू फिगर आउट. 1 प्लस आर अपॉन 100 होल रेस्ट टू 2 का स्क्वायर 4, 2 आना चाहिए. 2 माइनस 5, प्रिंसिपल मेरा 500 है तो डिजिटल सम 5 है. कंपाउंड इंटरेस्ट मेरा 6 आना चाहिए. अमाउंट माइनस प्रिंसिपल. ओके गाइस, एक्चुअली यहां पे अगर मैं अमाउंट माइनस प्रिंसिपल करता हूं ना तो मेरा डिजिटल सम तो 6 आ रहा है. तो लेट्स सी क्यों ऐसा हो रहा है. हाँ गाइस, दिस इज नथिंग बट अमाउंट. ये अमाउंट का वैल्यू है हमने. सो एक सेकेंड, मैं यहां पे करेक्शन कर देता हूं, हमें इसकी जरूरत ही नहीं है. राइट, दिस इज अमाउंट नॉट CI, हमें अमाउंट निकालना है. सो अमाउंट डेफिनेटली 2 आएगा और इसलिए आ रहा है. क्यों, अगर 500 रुपए आपने इन्वेस्ट किया, फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट कितना मिलेगा 50, तो अभी आपका प्रिंसिपल कितना हो गया 550, उसके ऊपर 10% के हिसाब से सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट कितना मिलेगा 55 ऐड किया तो कितना आएगा 605. व्हाट इज दिस, दिस इज नथिंग बट अमाउंट. अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस कंपाउंड इंटरेस्ट होता है. तो यहां पे CI लिखा था, एक्चुअली इट शुड बी अमाउंट ओवर हियर. आर यू क्लियर एवरीवन, शो मी अ थम्स अप इफ यू ऑल हैव अंडरस्टूड दिस. कम ऑन, क्या सबको समझ में आया ये. इंस्टेड ऑफ CI इट एक्चुअली दे आर आस्किंग अमाउंट. ये सारे ऑप्शन अमाउंट के हैं क्योंकि इंटरेस्ट तो आपका 105 रुपीज आएगा. कंपाउंड इंटरेस्ट इज जस्ट 105 रुपीज. और अगर मैं कंपाउंड इंटरेस्ट इसमें देखूंगा 105 रुपीज, तो वो देखो उसका डिजिटल सम 6 ही आएगा. जो मैंने आपको करके दिखाया था, डिजिटल सम कंपाउंड इंटरेस्ट का 6 ही आएगा. राइट, ग्रेट. सो गाइज, दैट्स इट एज फार एज दिस सेशन इज कंसर्न. आई एम श्योर ऑल ऑफ यू वुड हैव एंजॉयड दिस सेशन. So keep learning with me and definitely guys go for plus, use my code SHARTEN and join me for plus. You will have even better learning. Along with that, you'll get my personal guidance. In fact, the batches are there for CMAT 2021 and GDPI. So if you are preparing for that, you can definitely go for just 1 month subscription and you can enjoy maximum advantage. Use this code once again for that. You can also think about Iconic. Okay. वेरियस सब्सक्रिप्शन प्लान्स. कैट 21 या 2 के लिए मैं हमेशा 2 ईयर प्लान रेकमेंड करता हूँ. फॉर एनी अदर कोर्स अवेलेबल ऑन अनअकैडमी प्लेटफॉर्म, यू कैन यूज माई कोड SHARTEN एंड यू कैन गेट मैक्सिमम डिस्काउंट. राइट, सो कीप लर्निंग विथ मी गाइस एंड लेट्स क्रैक इट. दैट्स इट फॉर टुडे. नाउ सी यू एट 6 PM एवरीवन. सब लोग 6 बजे आ जाना शार्प, थोड़ा 2 मिनट पहले ही आ जाना. राइट, बाय बाय. ईशानी, सौरव एंड एवरीवन एल्स. सौरव हैज सम क्वेरी. सो सौरव इज आस्किंग सर, सब्सक्राइबिंग टू प्लस कैन बी अटेंड एनी ऑनगोइंग क्लास बैच.
or do we have to enroll to a particular batch? सौरव यू कैन अटेंड एनी ऑफ द बैच बट रेंडमली आप कोई भी बैच अटेंड करोगे तो आपको इतना फायदा नहीं मिलेगा. सो वॉट आई विल डू इज वंस यू हैव टेकन प्लस सब्सक्रिप्शन यू पिंग मी. अगर आपने मेरा कोड यूज करके लिया है सब्सक्रिप्शन तो आप मुझे पिंग कर सकते हो एंड आई विल गाइड यू कि आपको आपका प्रिपरेशन कैसे करना चाहिए. इज इट क्लियर सौरव? शो मी अ थम्स अप. ठीक है यप ओके गाइज. So just ping me over here or you can also ping me on my telegram ID which is RONAK_live. So इस पे भी आप मुझे ping कर सकते हो. Yep. हाँ रुतिका EWS students के लिए reservation रहता है IIMs वगैरह में. Unacademy में कोई reservation के लिए अलग prices नहीं है. ठीक है it's the same for everyone. Right? Okay guys, so that's it for today. Bye-bye, take care.